Hallelujah. Hallelujah. Come on, you can do better. Hallelujah. Come on, give some praises to Lord Jesus. Prabhu Yeshu ko stuti kare. Come on, do it as if you mean it. Aise kare jaise karna chahte hain. Lift up your hands. Apne haathon ko uthate hue. Let us exalt the name that is above every name. I am us naam ko uncha uthaye jo har dusre naam se uncha hai. The Bible says at the name of Jesus every knee bows. Bible kehti hai Yeshu ke naam ke aage har ghutna jhuk jata hai. Those in heaven, wo jo swarg mein hai, those on the earth, wo jo prithvi par hai, and even those under the earth, aur wo bhi jo prithvi ke niche hai. Amen. Hallelujah. Come on church, come on praise him. Uski stuti kare. Jesus, we worship you. Yeshu, hum aapki stuti karte hain. We adore you. We hum aapko sarahate hain. Aapki mahima karte hain. There is no one like you, Lord. सर्वशक्तिमान परमेश्वर है, वो पहला और अंतिम है, वो आदि और अंत है, वो अल्फा और ओमेगा है, तू महान है, तू महान है, तू महान है। प्रभु जगह में बहे एक नदी के समान. Let your anointing flow like a river, Lord. Mighty Holy Spirit, महान पवित्र आत्मा. Let your power flow in Jesus. आपकी सामर्थ्य बह निकले यीशु के नाम में. Hallelujah. Come on, lift up your voices for a moment. अपनी आवाज़ों को उठाएं इस समय. Tell Jesus what you want him to do for you today. जो आप चाहते हैं यीशु आपके लिए करे उससे कहें. Come on. Make specific requests to him. उससे वो खास निवेदन रखें उसके सामने. Tell him why you have come. उससे कहें आप क्यों आए हैं यहाँ. What do you want him to do for you? क्या चाहते हैं आप कि वो आपके लिए आज करे? Every time when Jesus used to meet people who were sick, हर बार जब यीशु were bound,
उनसे मिलता जो बीमार थे उनसे पूछता तुम क्या चाहते हो कि मैं तुम्हारे लिए करूं एंड द बाइबल सेज जीसस क्राइस्ट इज द सेम यस्टरडे टुडे एंड फॉरएवर एंड ही नेवर चेंजेस और बाइबल कहती है यीशु मसीह कल आज और युगानुयुग एक सा है वो कभी नहीं बदलता Come on, tell him what do you want him to do for you. उससे बताएं कि आप क्या चाहते हैं वो आपके लिए करे. कोई नहीं तेरे समान यीशुआ यीशुआ कोई नहीं तेरे जैसा यीशुआ यीशुआ कोई नहीं तेरे समान यीशुआ यीशुआ कोई नहीं तेरे समान यीशुआ यीशुआ कोई नहीं तेरे जैसा यीशुआ यीशुआ कोई नहीं तेरे समान यीशुआ यीशुआ कोई नहीं तेरे जैसा यीशुआ यीशुआ कोई नहीं Many stories are going to change today in Jesus' name. बहुत सी कहानियां आज बदलने वाली है यीशु के नाम में. Everything that has been harassing you shall be utterly destroyed today in the name of Jesus. हर एक बात जो आपको सताती आई आज जड़ से नाश हो जाएगी यीशु के नाम में. Every seed of sickness and discomfort in your body is cursed right now in Jesus' name. बीमारी और परेशानी की हर एक जड़ आपके शरीर से समय श्रापित की जाती है यीशु के नाम में. If you believe it, let me hear your loud amen. अगर आप मानते हैं तो आमेन सुनाई दे. Say everything hindering my destiny is cursed in Jesus' name. कहे हर एक बात जो मेरे मकसद को रोकती है वो आज नाश होती है यीशु के नाम में. Your God will never allow you to be pitied in Jesus' name. आपका परमेश्वर कभी भी आपको दयनीय हालत में होने नहीं देगा यीशु के नाम में. Nobody can look at your life and have pity. कोई भी आपके जीवन की ओर देखकर दया नहीं दिखा सकेगा. You are moving into a place where you shall not be pitied, but you will be envied. आप एक ऐसे स्थान में प्रवेश कर रहे हैं जहां आप दयनीय नहीं ईर्ष्याजनक होंगे. Amen. One meaning of to be blessed in the Bible is to be envied. बाइबल में आशीषित होने का एक अर्थ है ईर्ष्याजनक होना. Amen. अगर लोग आपको देख के जलें तो कुछ होना तो चाहिए कि जलें आपको देख के.
If people feel jealous when they look at you, there should be something in your life that they should be jealous of. लोग बोलेंगे क्या सीक्रेट है इसका? People will say, what is his secret? और आप बोल सकते हैं मेरा खुदा मेरा सीक्रेट है. And you can say, my God is my secret. वो आज भी लोगों को गड्ढे से उठा के पहाड़ों की चोटी के ऊपर रखता है. He pulls people out of pits and puts them on the mountain top. Amen. So एक्सपेक्टेशन के साथ बैठिए. सो सिट विद एक्सपेक्टेशन बिकॉज आज बहुत ग्लोरियस होने वाला है. इट्स गोना बी ग्लोरियस टुडे. आमेन. यू कैन बी सीटेड. आप बैठ सकते हैं अपने स्थानों पर. नाउ व्हाट आई विल बी शेयरिंग टुडे इज वेरी क्लोज टू माय हार्ट. आज जो मैं सिखाऊंगा वो मेरे दिल के बहुत ही करीब है. सो डू नॉट लेट एनीथिंग एंड एनीवन distract you. कोई भी चीज या कोई भी व्यक्ति आपका ध्यान ना भटकाने पाए. If there is somebody next to you who talks a lot, just tell them shut up. अगर आपके बगल में कोई बैठा है जो बहुत बोलता है उनसे कहें मुंह बंद रखना. It's time for me to hear the word of the Lord. वचन है कि मैं प्रभु के वचन को समय है कि प्रभु के वचन को सुनो. Amen. Amen. Yeah, if you can quickly take your places, not move around a lot. आप जल्दी से अपने स्थान पर आ जाएं ताकि कोई ज्यादा हिले डुले नहीं. Okay. Let's just honor the word of God. हम परमेश्वर के वचन का आदर करें. Hallelujah. Hallelujah. So many people, is it okay if I teach today? अगर आज मैं शिक्षा दूं तो ठीक है? I've been preaching for a few Sundays, कुछ संडे से, but my heart is in teaching the word. कुछ संडे से मैं प्रचार करता आया हूं पर मेरा दिल वचन को सिखाना चाहता है. Because if you want to go deeper, क्योंकि अगर आप गहराई में उतरना चाहते हैं, you need the teaching of the word of God. तो हमें परमेश्वर के वचन की शिक्षा चाहिए. Amen. Amen. So today I will be teaching you a secret which can unlock the power of God in your life. आज मैं आपको एक रहस्य सिखाने वाला हूं जो परमेश्वर की ताकत को हमारे जीवन के लिए खोल देगा. So many people, they come to me and they say, Can you pray for me? I want to grow spiritually. बहुत से लोग आकर मुझसे कहते हैं आप मेरे लिए प्रार्थना करेंगे मैं आत्मिक रूप से बढ़ना चाहता हूं. Growth cannot be imparted. बढ़ोतरी ऐसे दी नहीं जा सकती. There is a process to it. एक प्रक्रिया है उसकी. Amen. Amen. So today I will be teaching to you about Meditating the word of God. आज मैं आपको सिखाने वाला हूं वचन पर मनन करने के बारे में. Amen. There are so many Christians who pray but who don't meditate. बहुत से मसीह हैं जो प्रार्थना तो करते हैं पर वचन पर मनन नहीं करते. And because they don't meditate, they always remain at a surface level with God. और क्योंकि वो मनन नहीं करते वो परमेश्वर के साथ रिश्ते में ऊपरी सतह पर ही रहते हैं. So, let's see. Meditation is as old as the first book of the Bible. मनन उतना ही पुराना है जितनी पुरानी बाइबल की पहली किताब है. Let's see this. Genesis chapter 24, we'll read verses 63. उत्पत्ति 24 उसकी 63वीं आयत हम पढ़ेंगे. And Isaac went out to meditate in the field in the evening. और इसहाक शाम को मनन करने के लिए बगीचे में गया, मैदान में गया. हिंदी बाइबल में लिखा ध्यान करने के लिए गया. द हिंदी बाइबल सेज ध्यान या मेडिटेशन. एंड ही लिफ्टेड हिज आईज एंड लुक्ड एंड देयर द कैमल्स वर कमिंग. और उसने आंखों को उठाकर देखा तो ऊंट आ रहे थे. किसने सिखाया आइजैक को ध्यान करना या मनन करना? हु टॉट आइजैक टू मेडिटेट? ऑब्वियसली हिज फादर. उसके पिता ने? अब्राहम. अब्राहम ने. इसका मतलब अब्राहम मेडिटेट करता था. That means Abraham used to meditate. Amen. With what is happening in the world wherein people have now very less time of focus. दुनिया में जो हो रहा है लोगों के पास बहुत ही थोड़ा समय है ध्यान के लिए. People, this new generation cannot focus because, you know,
They just cannot fix their gaze. ये नई पीढ़ी ध्यान नहीं लगा सकती क्योंकि एक जगह निगाह ठहरती नहीं है. But if you want to have a deep relationship with God, पर अगर आप एक गहरा रिश्ता चाहते हो परमेश्वर के साथ, it is not possible without you having an effective lifestyle of meditation. तो ये संभव नहीं है आप जब तक मनन की जीवन शैली ना जियो. Amen. It is the secret. ये रहस्य है. It is the secret. यही रहस्य है. It is for everyone. और ये हर एक के लिए है. Amen. Amen. इसीलिए कितने मसीह ऐसे हैं जो सतह लेवल में परमेश्वर के साथ उनका रिश्ता है, सतह में. This is why there are so many believers whose relationship with God is only on the surface. और जिस गहराई में, जिस घनिष्ठता में परमेश्वर आपको ले जाना चाहता है, and the depth and intimacy where God wants to take you, वो केवल मनन करने या ध्यान करने के द्वारा होती है. It is only possible when you meditate, you put your focus on His word. Even the demonic world knows this principle. और शैतानी दुनिया भी सिद्धांत जानती है. Because it's a principle. क्योंकि ये एक सिद्धांत है. Whatever people in the demonic world are doing, they are doing it through meditation. जो कुछ शैतान दुनिया में लोग कर रहे हैं, वो मनन के द्वारा कर रहे हैं. It is for God's people. लेकिन वो परमेश्वर के लोगों के लिए. But the church does not know the importance of it, so the people who are in darkness, the people in the demonic world, they are taking those principles and they are accessing spiritual realm. पर जब कलीसिया इसका महत्व नहीं समझती है, तो जो लोग अंधकार में हैं, जो शैतान की दुनिया में हैं, वो लोग इन सिद्धांतों का इस्तेमाल करके आत्मिक दुनिया में आते जाते हैं. Amen. There are so many Christians today who go to church, who can sing songs, but who are completely illiterate when it comes to the things of the spiritual realm. बहुत से मसीह हैं जो कलीसिया आकर गाने गा सकते हैं, लेकिन जब आत्मिक दुनिया की बातों की बात हो तो वो बिल्कुल अनपढ़ हैं. They don't know how the spiritual realm operates. उनको नहीं पता कि आत्मिक दुनिया कैसे चलती फिरती है, काम करती है. We need the understanding. हमें समझ चाहिए. Say, I need understanding. बोले, मुझे समझ चाहिए. The Bible says, with all your getting, get understanding. Bible कहती है, अगर कुछ लेना ही है तो समझ को ले ले. It is more precious than gold, silver, and rubies. वो सोने, चांदी और जवाहरात से ज़्यादा कीमती है. Amen. A man or a woman of understanding. एक पुरुष या महिला जिसके पास समझ है. I mean spiritual understanding. मेरा मतलब है आत्मिक समझ. Your life will be marked by exploits with God. आपकी जिंदगी पर छाप होगी बड़े बड़े कामों की. Do you believe that? मानते हैं. So, my first point is meditation. Write it down if you're writing it down. Meditation is the gateway of seeing and becoming. मेरा पहला पॉइंट है, लिख लें अगर लिख रहे हैं तो, मनन करना ही दरवाजा है या प्रवेश करने का तरीका है देखने में और बन जाने में. मेडिटेशन इज द गेटवे ऑफ सीइंग एंड बिकमिंग. मनन करना ही दरवाजा है देखना और बन जाने का. इज इट ओके इफ आई गो अ लिटिल डीप टुडे? थोड़ा गहरा जाऊं ठीक है आज? आमेन. या Sometimes people just look for exciting preaching, but it's the teaching that grounds us. कई बार लोग उत्साह देने वाले प्रचार चाहते हैं, लेकिन जो शिक्षा है वो हमें जड़ पकड़ने को मजबूती देती है. Amen. So let's go. God, you know, Moses dies. मूसा की मृत्यु हो गई. And Joshua is the leader. And he has to lead these millions of Israelites into the promised land. और यहोशू अब लीडर है और उनको इन लाखों इसराइलियों को वायदे के देश में ले जाना है. And practically it is impossible. और स्वाभाविक रूप से यह असंभव बात है. Because there are giants in the land who are much more powerful than these Israelites. क्योंकि उन देशों में दानव रहते हैं जो इन इसराइलियों से बहुत ज्यादा बलशाली हैं.
So God tells Joshua, let's see Joshua 1:8. तो परमेश्वर यहोशू से कहते हैं, यहोशू 1:8 में देखते हैं. This book of the law shall not depart from your mouth. व्यवस्था की ये पुस्तक तुम्हारे मुंह से उतरने ना पाए. But you shall meditate in it. पर तुम इस पर मनन करना. Say meditate. बोलो मनन. So God tells Joshua, this book of the law shall not meditate from your mouth. परमेश्वर यहोशू से कहते हैं, ये व्यवस्था की किताब तेरे मुंह से उतरनी नहीं चाहिए. You shall meditate in it day and night. इस पर दिन और रात मनन करते रहना. That you may observe. ताकि तू ध्यान दे या चौकसी करे. Write it down if you're writing it down. Meditation allows you to observe. इसको लिख रहे हैं तो लिख ले, मनन करना आपको देखने के लिए क्षमता देता है. Now there are many people who read the word. बहुत से लोग वचन पढ़ते हैं. But reading the word will not change your life. पर वचन पढ़ने से आपकी जिंदगी नहीं बदलेगी. You have to go from reading to observing. आपको वचन को पढ़ने से वचन पर ध्यान है, उसको देखने पर जाना है. You know there is information when you open the Bible. Anybody who knows how to read can read and get access to information. जानकारी है, अगर कोई भी बाइबल को खोलेगा जिसको पढ़ना आता है तो वो जानकारी पा सकता है बाइबल से. Any Tom, Dick, Harry can get information. कोई भी व्यक्ति अगर बाइबल खोले उसको भी जानकारी मिल जाएगी. But it's only the children of light that have access to revelation. लेकिन केवल ज्योति की संतान के लिए प्रकाशन है. Jesus said to those who are outside, he said in Mark 4:11 that those who are outside things come in parables, but to his people, to the children of light, they have access to the mysteries of the kingdom of God. Marcus 4:11 mein yeshu ne kaha jo bahar hain unko nahi lekin jo rajya ki santan hain unko samajh di gayi hai rajya ke rahasyon ki. Amen. So God is telling Joshua that you should meditate my word day and night. Why? So that you will start to observe what is written in it. So परमेश्वर यहोशू से कह रहे हैं कि मेरे वचन पर तू दिन रात मनन करना, उससे क्या होगा, जो उसमें लिखा है उसको तू देखने लगेगा, उस पर ध्यान देगा. There are many people who just read the Bible. बहुत से लोग बाइबल पढ़ते हैं सिर्फ. But they don't stay with it until they start to observe, they start to see what is written in it. पर वो उसमें तब तक बने नहीं रहते जब तक जो वो पढ़ रहे हैं उसको वो देखने लग जाएं. We just read what happened with Isaac. Isaac went out to field to meditate, and he lifted up his eyes and he saw that camels were coming. Meditation will give you the ability to see. हमने देखा इसहाक मनन करने के लिए मैदान में गया, उसने अपनी आंखें उठाई और देखा ऊंट चलते हुए आ रहे हैं. मनन करना आपको क्षमता देगा देखने के लिए. The Hebrew of this word observe is shamar. इब्रानी शब्द जो इसका वो शमार है. That means you start to look intently, you start to look with an unending gaze. इसका मतलब है आप ध्यान धरकर देखने लगते हो और नजर नहीं हटाते. For then you will make your way prosperous. क्योंकि तब तू अपने मार्गों को सफल बनाएगा. And then you will have good success. और तब तू अच्छी सफलता पाएगा. Good success is your portion in Jesus' name. अच्छी सफलता आपका हिस्सा है यीशु के नाम में. It's not just success. सिर्फ सफलता नहीं. We don't run after success. हम सफल होने के पीछे नहीं भाग रहे. We meditate the word. हम वचन पर मनन कर रहे हैं. And the fruit of that is. और उसका परिणाम है. Good success. अच्छी सफलता. Not success. सिर्फ सफलता नहीं. Good success. अच्छी सफलता. There are two kind of successes. दो तरह की सफलताएं हैं. A success. एक ऐसी सफलता. That people can get by, you know, hustling. जो लोग मेहनत मजदूरी कर कर पा सकते हैं. Day and night. रात दिन एक कर. Not sleeping. ना सोकर. Overtime. मेहनत फालतू टाइम. Sacrificing their family. परिवार को बलिदान करके. Sacrificing their health. अपने स्वास्थ्य का बलिदान करके. And they can get a success. और तब वो सफल हो जाते हैं. But then their marriage is broken. लेकिन पर उनकी शादी टूट चुकी है. Their health, उनका स्वास्थ्य has deteriorated. खराब हो चुका है. That's not good success. ये अच्छी सफलता नहीं हुई. But God says. परमेश्वर कह रहा है. Isn't that amazing that good success?
God is the one who introduced Joshua. When you meditate my word day and night and start to observe to do all that that is written in it, I will give you good success. क्या ये बढ़िया बात नहीं है कि परमेश्वर ही यहोशू से कह रहा है, अगर तू वचन पर दिन रात मनन करेगा, उसको ध्यान से देखता रहेगा, तो तू अच्छी सफलता पाएगा. Amen. Good success won't have sorrows mixed with it. अच्छी सफलता में दुख कलेश जुड़े हुए मिले हुए नहीं होंगे. Are you guys with me? मेरे साथ हो. People think that if a person has to go on top, he has to compromise integrity. लोगों को लगता है कि अगर किसी को ऊंचाई पर चढ़ना है सफलता की, तो उसको ईमानदारी छोड़नी पड़ेगी. No. नहीं. That's not good success. वो अच्छी सफलता नहीं है. If you start to meditate the word of God day and night, अगर आप परमेश्वर के वचन पर मनन करने लग गए दिन और रात, if that becomes your lifestyle, अगर ये आपकी जीवन शैली बन गई, so that you start to see what is written in the Bible, ताकि आप वो देखने लग जाओ जो बाइबल में लिखा हुआ है, you will have good success. आपको अच्छी सफलता मिलेगी. Good success. अच्छी सफलता. And the Bible says, God says, you, okay, let's go here. All right. So many times, let me say this. मैं ऐसा कहूंगा. Your prosperity is in your own hands. आपकी समृद्धि आपके खुद के हाथों में है. You didn't hear me. आपने सुना नहीं है मुझे. So many people are praying to God. बहुत से लोग परमेश्वर से प्रार्थना कर रहे हैं. I'm telling you, your prosperity is in your own hands. आपकी समृद्धि आपके खुद के हाथों में है. God never says when you meditate my law, okay, for then God says I will make your way prosperous. और तब परमेश्वर ने कहा कि मैं तेरे मार्ग को सफल बनाऊंगा. हाँ, ऐसा लिखा है. Bible says क्या लिखा है बाइबल में? God says you will make your way prosperous. परमेश्वर कह रहा है तू अपने मार्ग को सफल बना लेगा. You will make your way prosperous. आप खुद बनाएंगे अपने मार्ग को सफल. That means your prosperity is in your own hands. इसका मतलब आपकी समृद्धि आपके खुद के वश में, आपके हाथों में है. Amen. You will make your way prosperous. तुम अपने मार्ग को सफल बना दोगे. Not one time event. एक बार होने वाली घटना नहीं. Your way will be prosperous. आपका मार्ग सफलता होगा. You will live in constant supply. आप निरंतर प्रबंध में जियोगे. You live in no lack. कोई कमी नहीं होगी. You will live in continual favor. लगातार तरफदारी में जियोगे. Abundance of grace. अनुग्रह की भरमार में जियोगे. Wherever you will go, people will want to do things for you. जहां कहीं जाओगे, लोग आपके लिए कुछ करना चाहेंगे. Wherever you will go, favor of God will attract people who will say, I want to do something nice for you. जहां कहीं जाओगे, परमेश्वर की तरफदारी लोगों को खींच लाएगी, जो कहेगी मैं आपके लिए कुछ अच्छा करना चाहता हूं. What it takes other people 10 years, 20 years, 30 years to build, God's favor will allow you to build it in months in Jesus' name. जो बात दूसरों को 10 साल, 20 साल, 30 साल करने के लगती है, परमेश्वर आपके द्वारा महीनों में पूरी कर डालेगा यीशु के नाम में. कई लोग कहते हैं अगर आपको ये चाहिए बहुत खून और पसीना बहाना पड़ेगा. Many people say if you want to accomplish this you have to shed sweat and blood. बिना खून पसीने के वो ब्लेसिंग आपके जीवन में रिलीज करेगा. Without sweat and blood the blessing will overflow in your life. Amen. हमारे लिए खून और पसीना यीशु मसीह ने गत्सेमनी के बाग में बहा दिया. Jesus Christ shed his sweat and blood in the garden of Gethsemane for us. He shed his blood. He shed his sweat so that he would take toil away from your life. ताकि आपकी जिंदगी से वो खून पसीना बर्बाद करना हटा दे. Say, Jesus has made me toil free. कहे यीशु ने मुझे उस व्यर्थ की मजदूरी से आजाद कर दिया है. The people in the world, they are working hard to become rich, and Bible says, don't work hard to be rich. दुनिया के लोग बड़ी कड़ी और कठिन मेहनत कर रहे हैं कि कैसे करके अमीर हो जाएं. बाइबल कहती है अमीर होने के लिए व्यर्थ मेहनत मत कर. Come on, turn to your neighbor and say, neighbor, don't work hard to be rich.
अपने पड़ोसी को कहो अमीर होने के लिए व्यर्थ मेहनत मत कर. The Bible says it is the blessing of the Lord that makes one rich. Bible कहती है जो परमेश्वर की आशीष है वो मनुष्य को धनी बना देती है. And he adds no sorrow with it. और उसमें वो कोई दुख दर्द नहीं मिलाता. Amen. Amen. Blessing without sorrow is your portion in Jesus' name. बिना दुख दर्द की आशीष आपका हिस्सा है यीशु के नाम में. Amen. That is your portion. ये आपका हिस्सा है. So, God tells Isaac. परमेश्वर इसहाक से कहते हैं. See, you have to understand when you open the Bible, when you read the word. जब आप बाइबल खोलकर वचन को पढ़ते हो, इट्स अ कॉग्निटिव प्रोसेस. यू आर रीडिंग इट फ्रॉम योर हेड. ये एक अपने दिमाग से पढ़ने वाली प्रक्रिया चल रही है अभी. एंड इट स्टेज हियर. और वो यहीं तक रह जाती है. बट इफ इट स्टेज हियर, दिस वर्ड वोंट चेंज योर लाइफ. पर अगर वो यहीं तक रह गई तो ये वचन आपकी जिंदगी बदलेगा नहीं. सो व्हाट डू यू डू? तो आप क्या करोगे? You meditate the word. आप इस पर मनन करोगे. You meditate the word day and night. दिन और रात इस पर मनन करोगे. So that from your head it drops to your heart. ताकि आपके दिमाग से ये आपके दिल में उतर जाए. And when it drops to your heart, और जैसे ही ये आपके दिल में उतर जाती है, you start to see what is written. आप वो देखने लगते हो जो लिखा है. You know there is a phenomenon in quantum physics. It's called the observer's effect. Quantum physics में एक प्रक्रिया है जिसको observer's effect, देखने वाले का फर्क कहते हैं या प्रभाव. So when the scientists did an experiment, they found out that everything in this universe, when they saw the particle and smallest particle, and when they went inside, they saw everything. It's not in the form of matter, but everything is in the form of waves. जब साइंटिस्ट ने हर एक छोटे से छोटे कण को अंत तक देखा तो देखा कि कुछ भी ठोस पदार्थ नहीं है, सब कुछ वेव्स या लहरों में है. But when they observed it, पर जब उन्होंने उसको देखा, the thing that was in wave became in a particle form. वो जो लहरों में बह रहा था वो एक ठोस रूप ले लेता है. Okay, it's the scientists, they got zapped. They didn't understand what is this. और साइंटिस्ट हैरान हो गए, वो नहीं समझे कि क्या हो रहा है. Now they are finding out that none of the Newtonian physics laws apply to quantum physics. अब वो ये देख रहे हैं कि न्यूटन के जितने भी लॉ थे उनमें से कोई भी लागू नहीं होता क्वांटम फिजिक्स पर. इन द क्वांटम, सी, ओके, सो दैट यू अंडरस्टैंड, ताकि आप समझ पाओ. अगर सरल भाषा में आपको समझाऊं तो पूरी जो सृष्टि है वो तरंगों में है. द होल क्रिएशन इज इन वेव्स. मगर जब साइंटिस्ट उनको देखते हैं तो वो कण बन जाते हैं. बट व्हेन द साइंटिस्ट लुक एट इट, they take the form of particles. जब वो अपनी आंखें हटाते हैं तो तरंगे बन जाती हैं. When they remove their gaze, they become particles. जब वो देखते हैं तो कण बन जाते हैं. When they see, they become particles again. और जो देखता है, and he who observes, अब ध्यान से सुनिए. जैसे जब मैंने देखा, when I witness, when I observe, तो मेरे लिए उन्होंने अलग शेप लिया. They took a different form for me. मगर जब पास्टर सामर्थ ने देखा तो उनके लिए उन्होंने अलग शेप लिया. But when पास्टर सामर्थ saw, they took a different shape for me, for him. तो साइंस समझी कि जो रियलिटी है आपकी जीवन में जो हो रहा है वो इस पे डिपेंड करता है कौन उसको ऑब्जर्व कर रहा है. सो द साइंस अंडरस्टूड रियलिटी डिपेंड्स ऑन हु इज ऑब्जर्विंग. और इसको बोला जाता है ऑब्जर्वर्स इफेक्ट. दिस इज कॉल्ड ऑब्जर्वर्स इफेक्ट, या देखने वाले का प्रभाव. यानी जब आप ऑब्जर्व करते हैं कुछ चीज को तो वो आपकी रियलिटी बन जाता है. दैट मींस व्हेन यू ऑब्जर्व समथिंग इट बिकम्स योर रियलिटी. और परमेश्वर कह रहा है जो मेरा सत्य है. एंड गॉड इज सेइंग माय ट्रूथ. वो तेरा सत्य नहीं है अभी. इज नॉट योर ट्रूथ येट. अगर तू चाहता है कि मेरा सत्य तेरा सत्य हो जाए, इफ यू वॉन्ट दैट माई ट्रूथ शैल बिकम योर ट्रूथ, तो तू मेरे सत्य को ऑब्जर्व करना शुरू कर. देन यू स्टार्ट ऑब्जर्विंग माई ट्रूथ. अपनी नजर उस पर गड़ा दे. फिक्स योर गेज ऑन हिम.
एक चित लगाकर उस पर ध्यान कर जो मेरा वचन कहता है. Fix your gaze on him and meditate on what my word says. और जब तू अपना चित और ध्यान उस पे लगा देगा जो मेरा वचन कहता है, तो तेरी जो तेरा जो सत्य है वो बदल जाएगा और मेरा सत्य प्रकट हो जाएगा. And when you will fix your gaze and meditate on his truth, your reality will change and his reality will take over your reality. So, आप भिखारियों की तरह परमेश्वर को नहीं कहेंगे प्रभु दे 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 दे. प्रभु कह रहा है मेरे, तू मेरा बेटा और बेटी है, मेरे साथ पार्टनर करना सीख. So you will not have to beg God like a beggar, say give me. The Lord is saying you are my son, you are my daughter, partner with me and take. मेरे साथ पार्टनर कर, क्योंकि मैंने तुझे वो दिया है जिसके द्वारा मैंने ब्रह्मांड की सृष्टि करी, जो है मेरा वचन. Partner with me because I have given you my word through which I created the whole universe. जो कुछ आपको दिखाई देता है वो सब परमेश्वर के वचन के द्वारा बनाया गया. Whatsoever you can see was created by the word of the living God. The planets, the stars, the galaxies, सारा ब्रह्मांड, सारे नक्षत्र, सब कुछ जो आप देखते हो, everything that you can see. इसीलिए हर चीज तरंगों में क्यों है? क्योंकि वचन वेव है, वचन तरंग है, और उस वचन के द्वारा सब कुछ बना गया और पूरी सृष्टि वचन की तरंगों पे अभी खड़ी है. दिस इज वाई एवरीथिंग इज इन वेव फॉर्म, बिकॉज हिज वर्ड वॉज स्पोकन इन वेव्स एंड एवरीथिंग इज क्रिएटेड बाय हिज वर्ड. विद मी? सो गॉड इज नॉट लुकिंग फॉर बेगर्स, ही इज लुकिंग फॉर पार्टनर्स. परमेश्वर भिखारियों को नहीं ढूंढ रहा, वो सहभागियों को ढूंढ रहा है. दुख की बात है, आज मसीह में आप राजकीय याजक हैं, आप मसीह में आज राजा हैं, आप मसीह में आज उसकी निज प्रजा हैं, आप मसीह में आप चुनी हुई जाति हैं, तब भी कितने मसीह आज गिड़गिड़ाकर भीख मांग रहे हैं. The sad thing is, even though you are a royal priesthood, you are kings, you are a chosen generation of God, yet many Christians are begging before him like a beggar. क्यों? Why? Because in their observation, क्योंकि उनके देखने में, they are nothing, they are nobody, and they have nothing. वो कुछ भी नहीं है, उनके पास कुछ नहीं है, उनका कोई वजूद नहीं है. वो वैसे इसराइलियों की तरह बात कर रहे हैं कि अपनी दृष्टि में और उन दानवों की दृष्टि में हम टिड्डियों जैसे थे. दे आर टॉकिंग एग्जैक्टली लाइक दोज इज़राइलाइट्स. दे आर सेइंग इन आर ओन साइट एंड इन द साइट ऑफ दोज जायंट्स वी आर लाइक ग्रास हॉपर्स. व्हाट वाज देयर ऑब्जर्वेशन? क्या था उनका देखना? दैट वी आर ग्रास हॉपर्स, कि हम टिड्डियां हैं. व्हाट हैपेंड? क्या हुआ? दे डाइड लाइक ग्रास हॉपर्स. वो टिड्डियों की तरह ही मर गए. कम ऑन. What are you observing today? आप क्या देख रहे हो आज? It's not about reading the Bible. Bible पढ़ने की बात नहीं है. It's not about doing PhD in the Bible. Bible के ज्ञान में PhD करने की बात नहीं है. It's about learning to observe what God has written in His Word. पर जो परमेश्वर ने अपने वचन में लिखा है उसको देखने की बात है. Amen. आपको पता है हम सबके अंदर एक स्क्रिप्ट है. Do you know each one of us has a script written inside? उस स्क्रिप्ट के हिसाब से आप जी रहे हो. You are living your life according to that script. आपके हृदय में लिखी हुई है. It is written in your heart. एक सॉफ्टवेयर है जो रन कर रहा है. It is a software which is running. आपका शरीर हार्डवेयर है. Your body is the hardware. वो स्क्रिप्ट सॉफ्टवेयर है. That script is the software. और वो स्क्रिप्ट लिखी गई आप बचपन में जिस घर में पैदा हुए, जो कुछ आपने सुना, जो घटनाएं आपके साथ हुई, तो वो स्क्रिप्ट लिखी गई, आज भी लिखी जा रही है. एंड दैट स्क्रिप्ट वाज रिटन इन द हाउस यू वर बोर्न इन, द एक्सपीरियंसेस यू हैड, एंड इट्स बीइंग रिटन इवन टुडे. बट व्हेन यू लर्न टू मेडिटेट द वर्ड ऑफ गॉड, लेकिन जब आप परमेश्वर के वचन पर मनन करना सीख जाते हो, इट चेंजेस द स्क्रिप्ट. वो स्क्रिप्ट को बदल देता है. एंड गॉड सेज, और परमेश्वर कहता है, आई एम गोना राइट माय स्क्रिप्ट इन हिज हार्ट. मैं अपनी स्क्रिप्ट इसके दिल पर लिख डालूंगा. सी प्रॉब्लम पता क्या, जब प्रभु ने मुझे बुलाया सेवकाई में, तो प्रभु ने मुझसे कहा कि मेरे बेटे वचन को प्रचार करने के लिए मत पढ़ना. कई लोग आज वचन क्यों पढ़ते हैं? कि दूसरों को बता सके. The problem is when the Lord called me into ministry, He said, "My son, do not read the word to preach to others. Many people read the word so they can preach to others." हम वचन इसलिए नहीं पढ़ते कि दूसरे को बताएं. हम वचन इसलिए पढ़ते हैं कि पहले अपने को बताएं. We don't read the word so we can tell someone else. We read the word first so we can tell ourselves.
स्पीक द वर्ड टू योरसेल्फ. अपने आप से वचन बोलो पहले. दैट इज व्हाट मेडिटेशन इज. ये मनन करना है. स्पीक द वर्ड टू योरसेल्फ डे एंड नाइट. दिन और रात अपने आप से वचन बोलो. Until जब तक it starts to change the script in your heart. आपके दिल में जो स्क्रिप्ट है उसको ना बदल डाले वो. Amen. All right. Next point. अगली बात. Meditation gives access to God's light. मनन करना परमेश्वर के प्रकाश में प्रवेश दे देता है हमें. Psalm 119 verses 130 says, "The entrance of your word gives light." भजन 119 उसकी 130 में आते लिखा है, तेरे वचन का प्रवेश करना प्रकाश ले आता है. It gives understanding to the simple. वो साधारण को समझ देता है. उसके वचन के खुलने से, ये हिंदी में बहुत अच्छा अनुवाद किया गया है, बिकॉज एंट्रेंस जो शब्द है, जो हिब्रू में शब्द है, उसका मतलब है जैसे एक बंद दरवाजा होता है और वो खुल जाता है. दिस इज अ वेरी गुड ट्रांसलेशन इन हिंदी. इट सेज इट्स लाइक अ डोर दैट ओपन्स अप फॉर यू. आप जानते हैं परमेश्वर ज्योति है. बाइबल कहती है गॉड इज लाइट. यू नो दैट गॉड इज लाइट. परमेश्वर ज्योति है. और आपको पता है परमेश्वर ने जो कुछ सृष्टि करी है वो लाइट के द्वारा करी है. एंड व्हाट एवर गॉड हैज क्रिएटेड ही हैज क्रिएटेड थ्रू लाइट. आपकी आत्मा जो है, योर स्पिरिट, अगर परमेश्वर आपकी स्पिरिचुअल आंखें खोल दे तो आपकी आत्मा क्या है? एक लाइट है. इफ गॉड ओपन्स योर स्पिरिचुअल आइज यू विल सी योर स्पिरिट इज अ लाइट. बाइबल बताती है दो चीजें परमेश्वर के लिए. गॉड इज लव एंड गॉड इज लाइट. बाइबल टेल्स टू थिंग्स अबाउट गॉड. इट सेज परमेश्वर प्रेम है और परमेश्वर ज्योति है. प्रेम उसका स्वभाव है, लाइट उसका मैटर है जिससे वो बना है. लव इज हिज कैरेक्टर. लव इज हिज नेचर, हिज कैरेक्टर. लाइट इज द कंपोनेंट ही इज मेड ऑफ. लाइट के द्वारा सारे एंजेलिक बींग्स, सारे क्रीचर जो प्रभु ने बनाए वो लाइट. लाइट इज थ्रू विच गॉड क्रिएटेड ऑल द क्रीचर्स, ऑल द एंजल्स दैट गॉड क्रिएटेड, ही क्रिएटेड थ्रू लाइट. और उसके वचन में लाइट है. एंड हिज वर्ड हैज लाइट. आपको जीवन में जो आज चाहिए वो है लाइट. Whatever you need in your life today is the light. Light is the antidote to darkness. प्रकाश ही समाधान है अंधकार का. The moment light comes in the scene, there is no more struggle. The darkness has to flee. जिस घड़ी प्रकाश प्रवेश करता है संघर्ष नहीं रहता, अंधकार को भागना पड़ता है. Come on, tell your neighbor. Say, neighbor, you need the light. अपने पड़ोसी को कहो, पड़ोसी आपको प्रकाश चाहिए. More than you need a house, more than you need a car, more than you need a job, or more than you need a marriage, you know, a life partner, you need light. जितना आपको घर या गाड़ी या life partner या नौकरी, उस सबसे ज़्यादा आपको प्रकाश चाहिए. अब ध्यान से सुनिए जो हिंदी में लिखा है. तेरी बातों के खुलने से प्रकाश होता है. By the opening of your word, light comes into existence. तेरे वचन के खुलने से प्रकाश होता है. By the opening of your word, light enters. उससे भोले लोग समझ प्राप्त करते हैं. The innocent receive understanding through it. Bible कह रही है, कब तक भोले बने रहोगे? Yeah, the Bible is saying, till when will you stay simple? Get understanding. समझ को ले लो. Get understanding. समझ ले लो. क्योंकि कई लोग आज के लिए हमें प्रार्थना करनी है. अरे अगर समझ ही नहीं है तो ना समझी की प्रार्थना करोगे आप? बिकॉज मेनी पीपल वॉन्ट टू प्रे. दे से वी वॉन्ट टू प्रे, वी वॉन्ट. इफ यू डू नॉट हैव अंडरस्टैंडिंग, इवन द प्रेयर्स यू प्रे विल बी फिल्ड विद विदाउट अंडरस्टैंडिंग. केवल प्रार्थना करना उत्तर नहीं है. ओनली प्रेइंग इज नॉट द आंसर. इट्स प्रेइंग विद अंडरस्टैंडिंग. समझ के साथ प्रार्थना करना उत्तर है. आमेन. आमेन. तेरे वचन के खुलने से. The opening of your word. यानी जब आप meditation करते हो. It means when you meditate. और आप meditation कैसे करते हो? मैं आपको practically बताता हूँ. How do you meditate? I'll teach you practically. क्योंकि हमें इतना आदत है ना activity driven होने की. Because we are always driven by activities. Something or the other happening. आप एक जगह बैठ जाओ शांत. You sit in one place quietly. परमेश्वर का वचन लो. Take the word. अपने मन में बार बार अपने को उसको बोलना शुरू करो. Take the word and start speaking in your heart again and again. अपने मुंह से हल्के हल्के बोलो. Mutter it from your mouth. फिर अपने heart में बोलो सुबह शाम. And then speak it in your heart day and night. सुबह शाम. Day and night. जब तक until उसकी ज्योति रिलीज ना हो. The light of that word is released in your heart. Amen. मैं आपको बता रहा हूँ
बहुत कम मसीह हैं जो मेडिटेशन करते हैं. There are very less believers who meditate. And the key to your spiritual understanding lies there. और आपकी आत्मिक समझ की कुंजी उसी में रखी है. कई लोग प्रार्थना कर रहे हैं बिना समझ के, ओ प्रभु जी दे दे, प्रभु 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 दे दे, प्रभु हालेलुया दे दे दे, लॉर्ड गिव मी लॉर्ड हालेलुया गिव मी. वी नीड द लाइट, हमें प्रकाश चाहिए. When you get light in a certain area, you become master in that area. जब एक क्षेत्र में प्रकाश आ जाता है, आप उस क्षेत्र में स्वामी बन जाते हो. You know, I was struggling with poverty. But then I took the word and for months meditated the word of God until the light came and I know I can never be poor again. मैं गरीबी से जूझ रहा था और मैंने वचन को लिया और महीनों तक मनन करता रहा जिस दिन तक प्रकाश नहीं प्रवेश कर गया और अब मैं जानता हूं कि मैं दोबारा कभी गरीबी से नहीं जूझूंगा. Why? क्यों? Because I got the light in that area. क्योंकि उस क्षेत्र में मुझे प्रकाश मिल गया. You need the light. आपको प्रकाश चाहिए. And this word light is the same word for thizo which apostle Paul says that God may give unto you the spirit of wisdom and revelation that the eyes of your understanding may be enlightened. The eyes for thizo. Aur ye jo shabd hai for thizo prakash ke liye jo, I'm sorry, it may be enlightened. This word is for thizo. Enlightened जो शब्द है, प्रकाशमान हो जाए, वो फोर्टिजो शब्द है. जब पॉलस स्पिरिट कहते हैं तुम्हारी समझ की आंखें ज्योतिर्मय हो जाएं. I love how the Passion Translation says it. Passion Translation is bahut chalega. The Passion Translation, it says, "Break open your word within me." कि अपने वचन को मेरे भीतर खोल डाल. कहाँ खोलता है परमेश्वर आप वचन अपना? Where does God open His word? Within you. आपके भीतर. बोलो मेरे अंदर. बोलो मेरे. मेरे अंदर. Within me. यानी जब तक ये इस लेदर की किताब के अंदर है, इसके अंदर कोई पावर नहीं है. Until the word is locked in this leather book, it has no power. Don't worship this object. इस ऑब्जेक्ट की आराधना मत करो. Are you getting what I'm saying? समझ रहे हो? जब तक ये लेदर के पेपर के अंदर है, ये आपका जीवन नहीं बदल सकती. Until the word is inside these papers in the leather, it will not change your life. जब ये आपके हृदय के अंदर प्रवेश करता है वचन, बैम, ज्योति निकल जाती है. When the word enters your heart, the light is released. And when light comes, और जब प्रकाश आता है, every form of darkness has to flee. हर तरह का अंधकार भाग जाता है. Amen. Hallelujah. कितने लोग आज हैं जो कहते हैं कि हमें कोई शांति नहीं है? How many people today they say I have no peace? आप हमारे लिए प्रार्थना कर दो. Can you pray for me? पीस के लिए प्रार्थना कर दो. So that I can have peace. हम प्रार्थना कर देंगे, आपको शायद पीस भी लगेगा कुछ टाइम तक. We will pray and you will also feel experience. मगर फिर आप घर जाके वही करोगे जो कर रहे हो, वही सोचोगे जो सोच रहे हो और वही बोलोगे जो बोल रहे हो. But again, तो ज्यादा टाइम तक पीस रहेगा नहीं. हो अगेन आफ्टर यू गो बैक होम यू विल डू द सेम थिंग यू वर डूइंग, यू विल थिंक द सेम थिंग यू वर थिंकिंग, यू विल स्पीक द सेम थिंग यू वर स्पीकिंग, द पीस विल नॉट रिमेन फॉर लॉन्ग. कितने लोग यहाँ पे परफेक्ट पीस में रहना चाहते हैं? हाउ मेनी पीपल वांट टू स्टे इन परफेक्ट पीस, सिद्ध शांति में रहना चाहते हैं? केवल शांति में नहीं, सिद्ध शांति. नॉट जस्ट पीस बट परफेक्ट पीस. सिद्ध शांति वो है जहां पे कोई चिंता नहीं है. परफेक्ट पीस इज द प्लेस वेयर देयर इज नो वरी. कई लोग बोलते हैं कि अरे हम तो जॉब करते हैं पास्टर, हम कैसे मेडिटेट करें सुबह और शाम? या मेनी पीपल से आई एम वर्किंग पास्टर, आई एम डूइंग अ जॉब, हाउ कैन आई मेडिटेट डे एंड नाइट? आप जानते हैं मेडिटेशन बहुत सिमिलर है. मेडिटेशन एक्चुअली में कितने लोगों ने चिंता करी है? जगह में हाथ दिखाइए मुझे. अगर आपने कभी कभी भी चिंता करी अपनी लाइफ में, हाथ दिखाइए. हाउ मेनी पीपल हियर हैज हैव एवर वरीड इन देयर लाइफ अबाउट समथिंग? कभी भी आपने चिंता करी है, हाथ दिखाइए ऐसे. एनीवन हु हैज एवर वरीड इन लाइफ? बस आप सब जानते हो मेडिटेट कैसे करना. सो ऑल ऑफ यू अंडरस्टैंड हाउ टू मेडिटेट. यही ध्यान लगाना है. This is what meditation. जब आप बार बार किसी चीज को सोच रहे थे कि आपकी उसने नींद उड़ा दी. When you kept on thinking something again and again that you could not sleep anymore. आप आखिरी उस thought से सोए हैं, कैसे होगा? फिर आप सोए, फिर सब सुबह उठे तो सबसे पहले वो thought आपके अंदर है. You slept with that thought. Oh, how will it happen? And you wake up in the morning. That is the first thought you thought. कितने लोगों ने करा है? तो आपको
ध्यान लगाना आता है. So every one of you knows how to meditate. तो आप कह रहे हो कि मैं ऑफिस जाता हूं, मैं कैसे मेडिटेट करूं? ऑफिस जाके जब सुबह शाम चिंता कर सकते हो, तो ऑफिस जाके सुबह शाम परमेश्वर का वचन मनन कर सकते हो. So those of you who say I work, I go to office, how can I meditate? If going to office you can worry about things day and night, you can also meditate on the word day and night. क्योंकि ध्यान से सुनिए, hear carefully, जितनी एनर्जी चिंता करने में रखती है उतनी ही एनर्जी परमेश्वर का वचन मेडिटेट करने में भी लगती है. The amount of energy it takes you to worry about something is the same amount of energy it will take you to meditate on the word of God. Amen. Isaiah 26:3. Yeshaya 23 uska 3. 26 ka 3 maaf kijiye. You will keep him in perfect peace whose mind is stayed on you. और यहाँ लिखा है जिसका मन तुझ में धीरज धरे रहे, तुझ पर ठहरा रहे, उसे तू पूर्ण शांति में रखता है. Amen. जब आप उसके वचन पे मनन करते रहते हैं दिन और रात, when you keep meditating on his word day and night, उसका एक प्रकटीकरण क्या है? One of the outcomes, you will start to experience perfect peace. आप सिद्ध शांति को अनुभव करने लगोगे. इसीलिए इस बात को समझिए, ये ईसाई धार्मिक पुस्तक नहीं है. So please understand, this is not a religious Christian book. मैं फिर से कहता हूं इस बात को, ये ईसाई धार्मिक पुस्तक नहीं है. This is not a religious Christian book. You didn't get it. Let me say it again. ये ईसाई धार्मिक पुस्तक नहीं है. This is not a religious Christian book. ये जीवन की पुस्तक है. This is the book of life. इस वचन के द्वारा परमेश्वर ने ब्रह्मांड की सृष्टि करी. Through this word, God created the universe. एक धार्मिक किताब की तरह मत खोलिए बाइबल को. Don't open this like a religious book. ये हमारे जीवित रहने का आधार है. इसीलिए प्रभु यीशु मसीह ने कहा, मनुष्य केवल रोटी से जीवित नहीं रहेगा, मगर हर एक उस वचन से जो परमेश्वर के मुख से निकलता है. This is the basis for us to be alive. The word of God says, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. Amen. और जितना लाइट को आप कैरी करते हैं अपने अंदर, एंड द अमाउंट ऑफ लाइट यू कैरी विद इन, उतना यू स्टार्ट टू वॉक इन डोमिनियन. दैट इज द अमाउंट ऑफ डोमिनियन यू विल स्टार्ट टू वॉक इन. आपको पता है, अगर परमेश्वर आपकी आत्मिक आंखों को खोले, इफ गॉड विल ओपन योर स्पिरिचुअल आइज राइट नाउ, हर कोई व्यक्ति इस समय अलग लाइट से चमक रहा है. ईच पर्सन हियर इज शाइनिंग विद अ डिफरेंट लाइट. कोई 0 वॉट का बल्ब है, somebody is a 0 वॉट बल्ब. कोई 10 वॉट का है, somebody is a 10 वॉट. 20 वॉट का है, 20 वॉट. कोई 100 वॉट का है, 100 वॉट. कोई 1000 वॉट का, 1000 वॉट. और ये डिपेंड करता है कितना वचन आपके हृदय में छुपा हुआ है. एंड इट टोटली डिपेंड्स ऑन हाउ मच वर्ड इज हिडन इन योर हार्ट. और आप जानते हैं आत्मिक जहां में, एंड यू नो इन द स्पिरिचुअल वर्ल्ड, जितने भी क्रीचर्स हैं, जितने भी ऑल द क्रीचर्स दैट एग्जिस्ट, वो एग्जैक्टली जानते हैं. दे एग्जैक्टली नो द लाइट दैट यू एमिट, जो प्रकाश आपके अंदर से निकल रहा है उसको. आमेन, आमेन. दैट्स व्हाई देयर, यू नो, वन टाइम आई वाज सीइंग अ विजन एंड आई वाज जस्ट सेइंग, लॉर्ड, आई जस्ट वांट टू सी यू, वेयर आर यू इन दिस विजन. एक बार मैं एक दर्शन देख रहा था और मैं प्रभु से कह रहा था, प्रभु आप कहां हैं, मैं आपको देखना चाहता हूं इस दर्शन में. एंड ही सेड, और उसने कहा, डोंट सीक मी हियर, मुझे यहां मत ढूंढ. He said, seek me in my word. उसने कहा, मुझे मेरे वचन में ढूंढ. In my word, I will manifest myself to you. मेरे वचन के द्वारा मैं तुझ पर प्रकट करूंगा अपने आप को. Because let me tell you what happens. क्योंकि बताता हूं क्या होता है. There are many Christians who are not spiritually mature. क्योंकि बहुत से मसीही लोग हैं जो आत्मिक रूप से सयाने नहीं है. And all that they want to do is they want to see a vision. और उनको बस दर्शन देखने से मतलब है. But there is no word in them. पर उनके अंदर कोई वचन नहीं है. And they can very easily get deceived in the spirit realm. और आत्मिक दुनिया में वो बड़ी आसानी से धोखा खा गएंगे. Because there are beings in the spiritual realm that can easily deceive you. क्योंकि आत्मिक दुनिया में से प्राणी है जो आपको आसानी से धोखा दे सकते हैं. If the word is not hidden in you, अगर वचन आपके अंदर छुपा हुआ नहीं है, you will not even know if that experience was from God
or was it a counterfeit experience? तो आपको ये भी पता नहीं लगेगा कि ये अनुभव परमेश्वर की ओर से था या किसी कहीं और से? That's why there have been so many cults. इसीलिए इतने सारे कल्ट बन गए. Because they kept their experience above the written word of God. क्योंकि उन्होंने अपने अनुभव को लिखित वचन से भी ऊपर रख दिया. But when you fill your heart with the word of God, लेकिन जब आप अपने दिल को परमेश्वर के वचन से भर देते हो, what will happen? क्या होगा? Jesus will manifest himself to you. यीशु अपने आप को प्रकट करेंगे आपके ऊपर. He will manifest himself to you. वो अपने आप को प्रकट करेंगे. So look, okay. So I'll tell you practically. अब आपको practically क्या करना है? I'll tell you what you have to do. आप प्रार्थना करते हैं, वो एक अलग समय है. You pray, that is a different time. मगर आप You can sit in a comfortable chair, नीचे बैठ सकते हैं. जैसे आप comfortable हैं वैसे बैठ जाइए. आप एक आरामदेह जगह पर कुर्सी पर नीचे जहां बैठना है बैठ जाएं. And just take the word and take the वचन को ले. And just speak to yourself और अपने आप से बोलें. Speak to yourself अपने आप से वो वचन बोलें. Saturate your being with that word of God. अपने प्राण को भर दे उस वचन से. It can be 15 minutes, it can be half an hour. 15 minute ho sakta hai, aadha ghanta ho sakta hai. And you will see that as you fill yourself with the word. Aur aap dekhenge jab aap apne aap ko vachan se bhar rahe ho. And now you went to your office. Aur ab aap daftar gaye. And you are not even thinking about it. Aur aap soch bhi nahi rahe ho. But still that word is going in your heart. Par phir bhi wo vachan aapke andar chal raha hoga. That word is going in your heart. Wo vachan aapke andar chal raha hoga. You close your eyes. अब आँखें बंद करोगे. And that word is going in your heart. और वो वचन चल रहा है आपके दिल में. That word is going in your heart. वो वचन चलता जा रहा है अंदर. What is happening? क्या हो रहा है? You're growing spiritually. आप आत्मिक रूप से बढ़ रहे हो. You're growing spiritually. आप आत्मिक रूप से बढ़ रहे हो. Encounters will happen. अनुभव होंगे. Don't run for encounters. अनुभवों के पीछे मत भागो. Labor in the word. वचन में मजदूरी करो. So that when an encounter happens, you are mature enough to judge. If this encounter is right, ताकि जब आपके आत्मिक अनुभव होते हैं तो आप सयाने हो ये परखने के लिए कि ये सही है या नहीं. You know, one of my friend and he was a pastor. मेरे एक मित्र जो पास्टर हैं, and he would constantly see these visions that Jesus is coming on a horse. वो लगातार ये दर्शन देखा करते थे कि यीशु एक घोड़े पर आ रहे हैं. And he's angry. और गुस्से में. And he's telling him. और उनसे कह रहे हैं. That you have not been faithful. कि तू विश्वास योग्य नहीं रहा. And constantly rebuking him. और लगातार उसको हमेशा डांटते रहते. It came to a point where he decided I'm going to commit suicide. वो उस जगह पर आ गए जहां उन्होंने सोचा कि मैं आत्महत्या कर लूंगा. He said I brought such a bad name to Jesus. उन्होंने कहा मैंने यीशु के नाम की नाम धराई की है. And he went to his room. वो अपने कमरे में गए. To end his life. अपने जीवन को अंत करने के लिए. And as he went in his room. जब वो अपने कमरे में गए. And he saw on the left side he's seeing this Jesus on the horse. और बाईं ओर वो देख रहे हैं उस यीशु को जो घोड़े पर है. Was angry. जो गुस्से में था. And on the right side he saw Jesus standing. और दाहिनी ओर उन्होंने यीशु को खड़ा हुआ देखा. And he said, "My son." और उसने कहा मेरे बेटे. There has been counterfeit Jesus speaking to you all this. वो नकली यीशु था जो तुझसे झूठ बोलता आया तब से. I have loved you with an everlasting. मैंने तुझसे अनंत के प्रेम से प्रेम किया है. God completely set free. वो पूरी तरह आजाद हो गए. You have to become mature in the spiritual realm. आपको आत्मिक दुनिया में सयाना होना होगा. Don't just run after encounters. अनुभवों के पीछे मत भागो सिर्फ. Labor in the word of God. वचन में मजदूरी करो. That's the only labor in the new covenant. नई वाचा में एकमात्र यही मजदूरी करने को दी गई. Labor in the word. उसके वचन में मजदूरी करो. Because what happens? The word gives you understanding of the spiritual realm. क्योंकि क्या होता है? वचन आपको आत्मिक दुनिया की समझ देता है. Your senses will become so sharp. आपकी ज्ञानेंद्रियां बहुत तेज होंगी काम करने. When I began to meditate the word of God, suddenly I began to sense angels in my room. I began to sense demons in people. So what was happening? The word in you gives you the understanding, the ability. जब मैं वचन पर मनन करने लगा तो अपने कमरे में स्वर्गदूत जैसे ही प्रवेश करता उसको परख लेता. किसी में दुष्ट आत्मा होती उसको परख लेता. वो वचन पर मनन करना आपको क्षमता देता है. Amen. Psalm 1, let's see verse 2 and 3. भजन एक उसका दो और तीन देख. Are we learning something? कुछ सीख रहे हैं हम? Yeah.
But his delight is in the law of the Lord. पर उसका आनंद परमेश्वर की व्यवस्था में है. And in his law he meditates day and night. और उसकी व्यवस्था पर वो दिन और रात मनन करता रहता है. When you find your delight in the word, जब वचन में आपको अपना आनंद मिलने लगेगा. When you start to eat it, जब आप उसको खाएंगे, जब आप इसको रोटी की तरह खाने लग जाएंगे, when you eat it like bread, और अगर आपने वचन कुछ दिन तक नहीं पढ़ा, और and if you did not read the word for some days, तो आपको दोष भावना नहीं होगी, आपको भूख लगेगी, then you will not feel guilty, but you will feel hungry. आपने अगर रोटी नहीं खाई, आपको दोष भावना होती है? If you don't eat food, do you feel guilty? नहीं, क्या होता है? भूख इतनी तेज लग जाती है. You feel such hunger. कि अगर घर पे कोई नहीं भी हो, that even if there's no one in the house, और आपको रोटी नहीं भी बनानी आती, and you don't even know how to cook, तो भी आप किचन में जाके कुछ ना कुछ बनाओगे. Even then you'll go to the kitchen and try to make something. The hunger will compel you. आपको मजबूर कर देगी. I pray that the hunger of the word of Lord, word of God will overtake you. मैं प्रार्थना करता हूँ कि परमेश्वर के वचन की भूख आप पर हावी हो जाए. Amen. That you will start feeling hungry for the word of God. आप परमेश्वर के वचन के लिए भूखे हो जाएं. You will find your delight in the word of God. आपको अपना आनंद परमेश्वर के वचन में मिले. Delight. आनंद. Amen. Amen. When you will start to meditate the word, you will start to find your delight in the word of God. जब आप वचन पर मनन करने लगोगे, आपको वचन में आनंद मिलने लगेगा. It is no longer I finished two chapters. फिर बात ये नहीं होगी मैंने दो चैप्टर पढ़े आज. No, you are finding your delight. नहीं, आपको मजा आएगा उसमें. Amen. His delight is in the law of the Lord. उसका आनंद परमेश्वर के वचन में है. And in his law he meditates day and night. और उसकी व्यवस्था पर वो दिन रात मनन करता है. He shall be like a tree planted by the rivers of water. वो उस वृक्ष के समान होगा जो बहती नदियों के किनारे लगाया गया. That brings forth its fruit in its season. और अपनी ऋतु में फलता है. Whose leaf also shall not wither. जिसके पत्ते भी नहीं मुरझाते. And whatever he does shall prosper. और जो कुछ वो पुरुष करता है उसमें वो सफल होता है. Whatever he does. Can you see how prosperity is always connected to meditating the word of God? जो कुछ वो करता है उसमें वो सफल होता है. क्या आप देख सकते हैं कैसे सफलता हमेशा वचन पर मनन से जुड़ी हुई है? Can you see that? देख सकते हैं? If you meditate the word of God, अगर आप वचन पर मनन करोगे, it is not possible that you will not live successfully. तो संभव नहीं है कि आप सफलता में ना जिए. That means you can be a doctor. इसका मतलब आप डॉक्टर हो सकते हैं. And you will be the best doctor. और आप सबसे उत्तम डॉक्टर होंगे. You can be a pastor. आप पास्टर हो सकते हैं. And you will have one of the most vibrant ministries. और सबसे जीवन से भरी सेविकाई होगी. You can be a teacher. आप एक शिक्षक हो सकते हैं. And you will be one of the best teachers. और सबसे अच्छे टीचर्स में से होंगे आप. Amen. Amen. Whatever you do, जो कुछ आप करते हो. Psalm 119 verses 162. भजन 119 उसकी 162वीं आयत. I rejoice at your word as one who finds great treasure. जैसे कोई बड़ा खजाना पाकर आनंदित हो जाता है, वैसे मैं तेरे वचन को पाकर आनंदित होता हूं. We have to come to a place where we learn that this is our real treasure. हमें उस जगह पे पहुंच जाना है जहां हम समझ जाएं ये हमारा असली खजाना है. Not the paper of land in your tijori. जो तिजोरी तिजोरी में आपके जो जायदाद के कागज हैं वो नहीं. आपका जो 3, 4, 5, 6, 7, 8 बेडरूम घर है वो नहीं. नॉट मगर उसका वचन. बट हिज वर्ड. उसका वचन. हिज वर्ड हमारा ट्रेजर है. इज आर ट्रेजर. आमीन. और प्रभु यीशु मसीह ने कहा जहां तुम्हारा खजाना है And Lord, तुम्हारा हृदय भी होगा. Lord Jesus said, wherever your treasure is, there your heart will also be. कई बार लोग आते हैं, कहते हैं, Pastor जी, हमसे पढ़ाई ही नहीं जाता. Sometimes people say, Pastor, I cannot read the word. हमसे वचन पढ़ा ही नहीं जाता. I am not able to read the word at all. क्यों पढ़ा जाएगा आपसे? Why would you be able to read? आपका खजाना है ही नहीं वचन. It is not your treasure at all. हृदय वहाँ नहीं है. So your heart is not in it. वचन को अपना खजाना बना लो. हृदय अपने आप उसके पीछे जाएगा. Make the word your treasure and your heart will also be in it. Amen.
write down another powerful point. Meditation on the word takes us from natural realm to unseen realm. एक और शक्तिशाली पॉइंट है, इसको लिख लें. मनन करना हमें स्वाभाविक दुनिया से अलौकिक दुनिया में ले चलता है. यीशु मसीह ने कहा, मैं दरवाजा हूं. Jesus said, I am the door. Right? यीशु मसीह कौन है? Who is Jesus? वचन. जब आप वचन को मनन करके आत्मिक जहां में प्रवेश करते हो, वो लीगल एंट्री है आत्मिक जहां में. When you meditate on the word of God and enter the spirit realm, it is the legal way to enter the spirit realm. बहुत सारे जादू टोना तांत्रिक ये सब भी जाते हैं आत्मिक जहां में, बट वो इलीगली जाते हैं. Many witch doctors also enter the spirit world, but they enter it illegally. मगर जब आप वचन पे मेडिटेट करते हो, तो आप क्या करते हो, दरवाजा खुल जाता है, and through the door you enter into the spirit realm. But when you meditate on the word, the door opens and you enter the spirit world. That's a legal way. ये कानूनी तरीका है. Amen. The Father has so much to show you. पिता के पास इतना कुछ है आपको दिखाने के लिए. Amen. He has so much to reveal to you. उसके पास इतना कुछ है आप पर प्रकट करने के लिए. One day I remember I was just meditating on the word of God. एक दिन मुझे याद है मैं वचन पर मनन कर रहा था. And then I was on my bed. और मैं अपने And I don't even know. I was just talking to the Lord and just telling him. और मैं प्रभु से बात कर रहा था, उनसे कह रहा था. And suddenly I entered into a vision. और अचानक से मैं एक दर्शन में प्रवेश कर गया. And I heard a knock. और मैंने एक दस्तक सुनी. In that experience, उस अनुभव में. And I'm seeing that I am with my entire family. So my mom and dad are there. My wife is there. और मैं देख रहा था मैं पूरे परिवार के साथ हूँ, मेरे माता पिता, मेरी पत्नी. Somebody is knocking on our door. और कोई हमारे दरवाजे पे दस्तक दे रहा है. And I went out to open the door. मैं बाहर जाता हूँ, दरवाजा खोलता हूँ. And the moment I opened the door, जैसे ही मैं दरवाजा खोलता हूँ, this is the first time I saw Jesus. ये पहली दफा है जब मैंने यीशु को देखा. And the moment I opened the door, जैसे ही मैंने दरवाजा खोला, I saw the Lord standing there. मैंने प्रभु को सामने खड़ा देखा. And the moment I saw him, और जैसे ही मैंने उनको देखा, without my doing it, I just fell at his feet. बिना मेरे किए हुए मैं उनके पांव पर गिर गया. Like your knees has no more strength. I understand what John says in Revelation that's exactly what happens. जैसे आपके घुटनों में जान ही नहीं बची हो, जैसा योहन्ना लिखते हैं, मैं समझ गया प्रकाशित वाक्य में. And I fell at his feet. मैं उनके पांव पर गिर पड़ा. And he lifted me up. उन्होंने मुझे उठाया. And I'm so amazed and astonished because as I'm getting up, I'm carefully observing his face. और मैं बहुत हैरान था जब मैं उठ रहा था, उनके चेहरे को देख रहा था ध्यान से. He does not look white at all. वो बिल्कुल भी सफेद नहीं दिखते. He looks more like us. वो हमारी तरह दिखते हैं. No offense to any white people. किसी भी. I'm just telling you what I see. जो मैं देखा वो बताऊं. And he said, "Let's go inside." उन्होंने कहा अंदर चलते हैं. And we came inside. हम अंदर आए घर के. And he just sat. और वो बैठे. And my family is just saying things that, in my understanding, was what are you even saying to him? और मेरे परिवार के लोग ऐसी बातें कर रहे थे, जो मेरी समझ में कर रहे थे कि ये बातें क्यों कर रहे हो प्रभु से. You know, in that experience, my mom is saying to him, Lord, you know that. That boy wanted to go to MBA and he prayed and he got admission in MBA. और मेरी मम्मी बता रही थी कि उस लड़के को MBA करना था, उसने प्रार्थना किया, उसका एडमिशन हो गया. And he would just smile and he would just nod his head. और वो मुस्कुराकर अपना सर हिलाते. And I'm getting angry now. और मुझे गुस्सा आ रहा था. I'm like, God has come to our house. God. मैं कह रहा हूँ परमेश्वर आया हमारे घर में. And you are talking about somebody's MBA. और आप किसी के MBA की बात कर रहे हैं उनसे. And in that experience, और उस अनुभव में, it is like his feet has this magnet. और ऐसा था जैसे उनके पांव में चुंबक लगी हुई है. I just want to fall at his feet and worship. मैं बस उनके पांव पर गिरकर आराधना करना चाहता था. Just want to fall at his feet. I just, if I can just explain, it was like every cell in my body was worshiping him. अगर कुछ कह सकता हूं तो यही कह सकता हूं कि मेरे शरीर का हर एक कण उनकी आराधना कर रहा था. And I'm just feeling this desire, and I'm thinking in my heart, these guys are just saying, like what I feel is, it's so silly what they are saying. और मैं ये महसूस करता हूँ कि ये लोग जो बात कर रहे हैं वो बहुत ही साधारण सी बात है. And I never saw the Lord interrupt
even once. He is the best listener. और प्रभु ने एक बार भी किसी की बात को टोका नहीं, वो सबसे अच्छे सुनने वालों में से। If you feel कई लोग कहते हैं अरे हमारा question बहुत silly है, not with God. अगर आपको लगता है आपका सवाल बड़ा ही मूर्खता से भरा है, प्रभु ऐसा नहीं सोचता। And when everybody, he heard everyone, and I'm like, और उन्होंने सबको सुना और मैं इंतजार कर रहा था। Just wanna fall at his feet. बस मैं उनके पांव पर गिरना चाहता था। And then he got up and stood in front of me. मेरे सामने खड़े हुए। And he said, son, और कहा बेटा, what is better? क्या बेहतर है? You see me like this or in my glory? मुझे ऐसे देखना है आप मेरी महिमा में मुझे देखना। I said, Lord, in your glory. मैंने कहा प्रभु आपकी महिमा। And I just came out of that. और मैं उस अनुभव से बाहर आ गया। But how did that start? लेकिन ये शुरू कैसे हुआ था? By me just meditating the word of God. बस मैं उसके वचन पर मनन कर रहा था। Amen. And I'm telling you, there is so much that your heavenly Father has for you. और इतना कुछ है जो आपके स्वर्गीय पिता ने आपके लिए रखा हुआ है। You can sit in your chair, and God can take you to somewhere else, and you can pray for somebody, they get healed, and God brings you back in your seat. आप अपनी कुर्सी पे बैठे हो सकते हो और प्रभु आपको एक दूसरी जगह ले जाए जहाँ पर कोई बीमार है, आप उसके लिए प्रार्थना करो, वो चंगा हो जाओ और आप वापस आ जाओ। I'm telling you, the possibilities are endless when you start to go on this journey with the Father. ये संभवताएं अनगिनत हैं जब आप पिता के साथ इस यात्रा पर निकलते हो। Amen. And when you start to love Lord like this, जब आप प्रभु से ऐसे प्यार करने लगते हो, make meditation your lifestyle. मनन करना अपनी जिंदगी बना लो, अपनी जीवन शैली। Take the word of God and meditate in it day and night. परमेश्वर का वचन लो, उस पर दिन और रात मनन करो। You know, a lady came to Pastor Paul Yonggi Cho. एक महिला पास्टर पॉल योंगी जो के पास आई। She had blood cancer or some cancer. I forgot which exact cancer was, but last stage doctors have said she'll die. उनको कोई कैंसर था और लास्ट स्टेज था, डॉक्टर्स ने कहा वो मरने वाली हैं। She used to come to him. वो उनके पास आती थी। He used to pray. वो प्रार्थना करते। And every time, और हर बार she would complain. वो हमेशा शिकायत लगाती। प्रभु ने क्या किया, मैंने प्रभु कितनी सेवा करी, मैंने सब कुछ किया, प्रभु ने कुछ नहीं किया। I did everything, the Lord did nothing for me. What has God done for me? क्यों मेरे साथ ऐसा हो रहा है? कब मैं ठीक होंगी? आपने कितनी बार प्रेयर कर ली मेरे लिए, कुछ नहीं हो रहा है। How many times you prayed for me? Nothing is happening. Why is nothing happening for me? बार बार वो आती, बार बार ऐसे। Again and again she will come and again. एक बार पास्टर पॉल योंगी ने उनको कहा। One time पास्टर पॉल योंगी told her. उनका प्रेयर माउंटेन है एक। They have a prayer mountain. तो उन्होंने कहा कि बहन आप वहाँ जाओ प्रेयर माउंटेन में। He said go to the prayer mountain. एक हफ्ते वहाँ रहो। Stay there for a week. और 10,000 बार। And 10,000 times. Isaiah 53:5 आप लिख के मेरे पास आओगे और हर बार जब आप लिखोगी तो आप उसको बोलोगी। Write down Isaiah 53:5 and every time you write it, speak it out. Yeah, I think she had some tongue cancer or mouth cancer, something like that. शायद उनको जुबान का कैंसर था। और वो गई वहां पे। She went there. और वो इतनी एक्साइटेड होके एक हफ्ते बाद उनके ऑफिस में कह रही पास्टर पास्टर। एंड शी केम सो एक्साइटेड टू हिज ऑफिस आफ्टर अ वीक। शी सेड पास्टर पास्टर मैंने 10,000 बार लिख दिया और बोला भी। आई रोट 10,000 टाइम्स एंड आई आल्सो स्पोक। वो कह रहे पहली बार मैंने सौरत को खुश देखा। ही सेड दिस इज द फर्स्ट टाइम आई सॉ हर हैप्पी। तो उन्होंने उस बहन को बोला। सो ही टोल्ड दैट सिस्टर बहन सिस्टर तुम्हारी जो टंग है, तुम्हारी जो जुबान है, वो तो बिल्कुल ठीक हो गई। योर टंग इज कंप्लीटली हील्ड। वो कह रही पास्टर मैंने रियलाइज भी नहीं करा क्योंकि वचन को मनन करते करते मेरे को इतना जॉय आ गया कि मेरा ध्यान पूरे अपने कैंसर से हट गया और परमेश्वर के वचन में चला गया। She said, Pastor, I didn't even realize that while meditating on the word, all my awareness was removed from the cancer and it came on his word. और पूरी रीति से वो स्त्री चंगी हो गई। And that woman was healed completely. एक आयत से। One verse. How many verses? एक आयत। One verse. एक आयत। One verse. PhD करने की जरूरत नहीं आपको। There's no need to do PhD on it. लो खाना और उस पर मनन करना शुरू करो। Take that food and start to meditate on it. आप जानते हैं Bruce Lee? कितने लोगों को पता है Bruce Lee कौन था? How many people know who Bruce Lee was? One of the greatest fighters. सबसे महान fighters में से। और Bruce Lee कहता था मैं केवल एक तरह के opponent से डरता हूँ। Bruce Lee used to say I only fear one kind of opponents. वो कहता है कि मैं उस अपने प्रतिद्वंदी से नहीं डरता जिसको 10,000 moves आते हैं। He said I don't fear an opponent who knows 10,000 moves.
वो कहता है मैं उससे डरता हूं जिसने एक मूव को 10,000 बार प्रैक्टिस किया है. He said, I fear that opponent who has practiced one move 10,000 times. कई बार हमें बहुत सारी आयतें आती हैं. Sometimes we know many verses. एक आयत को 10,000 बार प्रैक्टिस करो. प्रैक्टिस वन वर्स 10,000 टाइम्स. टेक अ स्क्रिप्चर. एक वचन लो. अगर आप बीमार हो एक स्क्रिप्चर. इफ यू आर सिक टेक वन वर्स. अगर आप कंगाली में हो एक एक आयत काफी है आपको उससे बाहर निकालने के लिए. इफ यू आर इन पॉवर्टी वन वर्स इज मोर देन एनफ. डिप्रेशन में हो एक आयत काफी है आपको उससे बाहर निकालने के लिए. इफ यू आर इन डिप्रेशन वन वर्स इज मोर देन एनफ. जस्ट वन स्क्रिप्चर. एक ही वचन चाहिए. आमेन. आप जानते हैं बाइबल कहती है द वर्ड ऑफ गॉड क्विकन्स अस. Quickens us. The word says, वचन हमें स्फूर्ति देता है, तेजी देता है, स्पीड देता है. It gives us जो परमेश्वर का जो राज्य है मैंने आपको पहले बताया था वो बहुत तेज स्पीड में ऑसिलेट कर रहा है. I've taught you how the kingdom of God is oscillating at a very high speed. आप देख रहे हैं जो लाइट है आप लाइट को देखिए आप उसके प्रगटीकरण को देखते हैं मगर वो ट्रैवल इतना तेज करती है. You don't see how quickly the light travels, you only see its effect. ऐसे ही स्वर्गदूत भी हैं. This is how angels are. इतनी तेज ट्रैवल करते हैं कि आपकी नेचुरल आंख उनको नहीं देख सकती. They travel with great speed that your वो एक अलग फ्रीक्वेंसी में ट्रैवल कर रहे हैं. They are moving at a different speed, different frequency. मगर जब आप परमेश्वर के वचन को मनन करते हैं. But when you meditate on God's word, परमेश्वर का वचन कहता है वो आपको क्विकन करता है, स्पीड देता है. His word says he gives you speed. So, जब आप मनन करते रहेंगे. When you'll keep meditating, keep on. Angel एक स्पीड में भाग रहा है और आप भी उस स्पीड में भाग रहे हो. आप उसको देखने लग जाते हैं. The angel is running at a speed and you're also running at the same speed and you're seeing the angel. What is happening? क्या हो रहा है? Word of God gives you speed. परमेश्वर का वचन आपको तेजी देता है. And you start to see the spiritual realm. आप आत्मिक दुनिया देखने लगते हो. I'm not giving you motivational things. मैं प्रोत्साहन की बात नहीं कह रहा हूं. I'm telling you the truth. मैं सत्य बता रहा हूं. Why is Christianity seen as powerless? मसीहत को कमजोर क्यों देखा जाता है? Why are people outside who think that the church is powerless? क्यों बाहर लोग सोचते हैं कलीसिया कमजोर है? Because we are not standing in our rightful place. क्योंकि हम अपने आधिकारिक स्थान पर नहीं खड़े हुए हैं. These witch doctors and all these people are going to spiritual realm with the blood of a chicken. ये जादू टोना करने वाले आत्मिक दुनिया में प्रवेश कर रहे हैं एक मुर्गी का लहू लेकर. मुर्गी के लहू से. With the blood of a chicken. और मसीह लोग डर रहे हैं जिनके लिए परमेश्वर ने अपने लहू को बहाया. And the believers are afraid for whom God himself has shed his blood. जब आप आत्मिक जहां में जाते हो अरे सबसे बड़ा जो लहू है वो उसने आपको घेरा हुआ है. When you enter the spirit world, the greatest blood has covered you. बाइबल बताती है इसराइली लोग जेरिको के लोगों से डर रहे थे और बाइबल बताती है असली में जेरिको के लोग डर रहे थे इसराइलियों से. द बाइबल टेल्स अस दैट इजराइलाइट्स वर अफ्रेड ऑफ द पीपल ऑफ जेरिको बट इन रियलिटी द पीपल ऑफ जेरिको वर अफ्रेड ऑफ इजराइलाइट्स. मसीह लोग डर रहे हैं जादू टोनों से. अरे वो तांत्रिक डर रहे हैं मसीह लोगों से. द क्रिश्चियंस आर अफ्रेड ऑफ विच डॉक्टर्स. इन रियलिटी द विच डॉक्टर्स आर अफ्रेड ऑफ क्रिश्चियंस. परमेश्वर का वचन कहता है तुम मेरे आंखों की पुतली हो अगर कोई तुम्हें छू देगा काम खत्म. द वर्ड ऑफ गॉड सेज यू आर द एप्पल ऑफ माय आईज. इफ समवन टचेस यू ही इज फिनिश्ड. आमेन. आप जानते हैं कितने लोगों ने अपनी लाइफ को कट शॉर्ट कर दिया क्योंकि प्रभु के लोगों के विरोध में आए. जी नो हाउ मेनी पीपल कट शॉर्ट देयर लाइफ बिकॉज़ दे केम अगेंस्ट द पीपल ऑफ गॉड. एक प्रभु के बंदे मुझे गवाही बताते हैं. वो बताते हैं कैसे कि उनके ऑफिस में एक व्यक्ति था जिसके पास ये सामर्थ्य थी. वो यहां पे बैठ के जादू टोना करता था और लोग अमेरिका में अफ्रीका में यहां वहां वहां मर जाते थे. A man of God was telling me a story how there was a person in his office who used to do witchcraft and people in different countries would die. Africa and America people would die there. और उन्होंने इनको ताबीज दे रखा था पहनने के लिए. And that man had given him some कुछ ताबीज या whatever they call it. नहीं पता. ये इंटरप्रेट करके दिखाओ. ये नहीं पता. Talisman, I think it's called talisman, but I'm not sure. Yeah. So, वो प्रभु में आ गए. He came to the Lord. और जब प्रभु में आया तो उन्होंने ताबीज तोड़ के फेंक दिया. When he came to the Lord, he threw away, he broke. और जैसे ही उन्होंने ताबीज फेंका,
The moment he threw it away. वो व्यक्ति शाम को इनके घर आ गया और बोला तूने मुझे छोड़ दिया. That guy came to his house in the evening and said you've left me. और उन्होंने कहा मैं तुझे 15 दिन दे रहा हूँ. अगर तू वापस नहीं आया तो तुझे पता है मैं तेरे साथ क्या करूँ. And that man told him, I give you 15 days. If you don't return to me, you know what I'll do to you. और ये जो प्रभु के बंदे थे, इनके अंदर इनको ऐसा लगा जैसे प्रभु एक वो जो लायन ऑफ जूडा होता है, वो उठा और उन्होंने कहा क्या तू मुझे 15 दिन देगा? मैं तुझे 15 दिन दे रहा हूँ. And this man felt as if a lion is rising up from within him. And he said, you give me 15 days, I am giving you 15 days. उन्होंने कहा, जो तू सांस ले रहा है, मेरे बाप ने दी हुई है तुझे वो सांस. He said, the very breath you are taking, my dad has given you those breaths. उन्होंने कहा, मैं 15 दिन दे रहा हूँ तेरे को. He said, I'm giving you 15 days. और वो व्यक्ति चला गया वहाँ से. And that man left. और 14वें दिन वो अपने वो नहा रहे थे और पवित्र आत्मा ने उनसे कहा, तेरे वचन के अनुसार मैं उस व्यक्ति को ले जा रहा हूँ. 14th day when he was taking a bath, the Lord said, because of your word, I'm taking that man's life. वो 14वां दिन था. That was the 14th day. प्रभु ने कहा, फिर मैं आखिरी मौका दे रहा हूँ उसे. उसके पास जा और उसको बोल मैं आखिरी मौका दे रहा हूँ. The Lord said, go to him. I'm giving him a last chance. Tell him I'm giving him a last chance. वो उसके घर में गए. जब घर गए तो पता चला 14 दिन से वो उसकी बॉडी टेढ़ी हो रखी है, पैरालिसिस अटैक में पड़ा हुआ है. He went to his house. When he went there, he found that man had a paralytic attack since 14 days. और उन्होंने कहा कि देख प्रभु यीशु मसीह तुझसे प्यार करता है. He went there and he said, Lord Jesus loves you. अभी भी repent कर. Repent now. और प्रभु को ग्रहण कर. And accept the Lord. और उसने कहा चला जा मेरे घर से. And that man said, go away, go from my house. उन्होंने कहा ठीक है. जैसे ही वो जा रहे थे, the moment he was stepping out, that man died. वो मनुष्य मर गया. You don't know who you are. आपको पता भी नहीं आप कौन हो. You don't know who you are. आप नहीं जानते आप कौन हो. इसीलिए डर जाते हो जो मुर्गी के साथ जो भी कर रहे हैं उनसे. This is why you get afraid when people do whatever they have to do with those chickens. अरे जानो अपने अधिकार को. Know your authority. आप राजपद्धारी याजक हो. You are a royal priesthood. आप राजपद्धारी याजक हो. You are a royal priesthood. आपके मुंह के शब्दों से पूरे स्वर्ग स्वर्गदूत हिलते हैं. The words of your mouth make the angels of heaven move. परमेश्वर ने जीवन और मृत्यु को आपकी जीभ में डाला है. God has given life and death in your tongue. आपको किसी जादू टोनों से डरने की जरूरत नहीं है. You have no need to be afraid of any witchcraft. वो लहू जो आत्मिक जहां में सबसे महान है, that blood which is the greatest in the spirit realm, वो लहू आपके बारे में बात करता है. That blood speaks about you. वो लहू आपके बारे में बात करता है. That blood speaks about you. आपको स्वर्ग में ही पता चलेगा कितने लोग टपक गए जो आपके ऊपर जादू टोना कर रहे थे. You will only find out in heaven how many people died because they came against you. Say, I am a touch me not entity. कहे मुझे कोई छू भी नहीं सकता है. आपके परमेश्वर ने आपको टच मी नॉट एंटिटी बनाया है. Your God has made you a touch me not entity. उसका वचन कहता है, परमेश्वर कहता है, तू मेरे, you are the apple of my eye. जो तुझे छुएगा वो मेरी आंख की पुतली को छूता है. Yeah. परमेश्वर का वचन कहता है, तू मेरी आंखों की पुतली है. Anyone who touches you touches the apple of my eyes. कोई सोच सकता है कोई कन्ने में लगा हुआ है. Yeah. Can you imagine if someone is trying to poke into God's eyes? हम लोग देहरादून में थे. We were in देहरादून. और हमें वहाँ पे कुछ तांत्रिक मिले. And we met some witch doctors. उन्होंने कहा, वो आपको exactly पहचानते हैं. They exactly identify. जब जब मैं आत्मिक जहाँ में मेरे एनकाउंटर हुए और मुझे ऐसे स्पिरिचुअल बींग्स भी मिले हैं जो परमेश्वर के नहीं हैं, वो exactly जानते हैं आप कौन हो. I've had spiritual encounters where I met beings that were not from the Lord and they exactly knew who I was. दुष्ट आत्माओं ने बोला, Jesus we know and Paul we know, but who are you? The demons said, हम यीशु को जानते हैं और पॉल को जानते हैं, पर तुम कौन हो? आपको जानते हैं वहां पे. You are known there. आप नहीं जानते अपने आप को. You don't know yourself. वो जानते हैं आप. But they know you. अब ये समय है कि आप जानो आप कौन हो. This is the time you know who you are. और उन्होंने कहा कि जब तुम मसीह लोग प्रार्थना करते हो ना, तो हम लोग बीमार हो जाते हैं. And they said, when you believers pray, we get sick. हमें ऐसा लगता है आग के गोले आ रहे हैं हमारे. We feel like fireballs are being thrown at us.
Amen. मैं बिलीव करता हूँ प्रभु हमें उस समय में ला रहे हैं. I believe God is bringing us into a time. जहाँ पे वो महान सर्वशक्तिमान परमेश्वर उसकी पावर चर्च के द्वारा मैनिफेस्ट होगी. Where the great Almighty God's power will be manifested through His church. ये देश देखेगा. This country will see. कि जीवित परमेश्वर कौन है. Who is the living God? ये देश देखेगा. This country will witness. कि एक नाम है जो हर एक नाम से ऊंचा. That there is a name that is greater than every other name. जिस नाम के आगे हर एक घुटना झुकता है और जुबान अंगीकार करती है. The name before which every knee bows and every tongue confesses. Amen. Are you ready to worship? क्या तैयार है आराधना करने के लिए? आपके जगह में खड़े हो जाओ. Stand in your places. और इस समय अगर यहाँ पे कोई भी अपनी बीमारी में आया, इस समय आप अपनी चंगाई ग्रहण करो. And if there is anyone who has come here with your sickness, this is the time you receive your healing. इससे पहले ध्यान से मेरी बात सुनिए. Listen to me carefully first. एक ही सवाल है जो प्रभु यीशु मसीह ने पूछा उस समय में विश्वास का, और आज भी वही सवाल है जो वो आपसे पूछता है. There is just one question that Lord Jesus asked about faith, and this is the same question He's asking you today. और वो सवाल ये है. And the question is, कि क्या तू विश्वास करता है? Do you believe? कि मैं तेरे लिए कर सकता हूँ. That I can do this for you. आज जो भी आपकी prayer request है. Whatever your prayer request is today, it's the same question. यही सवाल है. You have to answer. जिसका आपको जवाब देना है. क्या तू विश्वास करता है? Do you believe? कि मैं तेरे लिए कर सकता हूँ. That I can do this for you. Hallelujah. चलिए आपने हाथों को उठाइए. ये समय है. Lift up your hands right now. जो बीमारी आपके साथ इस जगह में आई, वो वापस नहीं जा रही आपके साथ. The sickness that came here with you will not go back with you today. जो दुष्ट आत्मा का सताव आपके साथ है अभी तक, वो आपके बाद नहीं जा रहा. The oppression of the demonic that was with you till now will not go back with you. Every seed of sickness is being destroyed now in the name of Jesus. बीमारी का हर एक बीज नाश हो रहा है यीशु के नाम में. Come on, अपने मुंह को खोलो इस समय. Open your mouth now. अपने मुंह को खोलो ऊंची आवाज में. Open your mouth now. Lift up your voice and worship Him. मैं आज पूरी रीति से फ्री होके जा रहा हूँ. I am going back completely free. मैं पवित्र आत्मा के अभिषेक को रिलीज करता हूँ इस जगह में. I open up the anointing of the Holy Spirit in this place. पवित्र आत्मा का अभिषेक मैं रिलीज करता हूँ इस जगह में. The anointing of the Holy Spirit I open in this place. पवित्र आत्मा का अभिषेक आपको फ्री कर रहा है इस समय. The anointing of Holy Spirit is setting you free right now. Receive. आजाद हो जाओ. Receive. ले लो. Receive. ले लो. The anointing comes upon you now. वो अभिषेक आप पर इस समय आ रहा है. Take it. ले लो. Take it. ले लो. Take it. ले लो. Now. अभी. Now. अभी. Now. इसी वक्त. Now. इसी वक्त. Fire. अग्नि. Fire. अग्नि. Fire. अग्नि. Fire. अग्नि. Touch Holy Spirit. छूलो पवित्र आत्मा. Touch. छूलो. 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 पवित्र आत्मा का टच आ रहा है आपके ऊपर. The Holy Spirit touches. Receive करो इस वक्त. आजाद हो जाओ. वो अभी शेक आ रहा है. Anointing is coming. हर एक जुआ टूट रहा है इस समय. Every bondage is breaking. हर एक जुआ टूट रहा है इस समय. Every bondage is breaking. हर एक दुष्ट आत्मा निकल रही है यीशु के नाम में. Every demonic spirit is leaving. In the name of Jesus. यीशु के नाम में. Be free. आजाद हो जाओ. Be free. आजाद हो जाओ. Every sickness be healed. हर बीमारी चंगी हो जाए. Be healed. चंगे हो जाओ. Receive your miracle. अपना चमत्कार ले लो. Receive your miracle. अपना चमत्कार ले लो. Receive your healing. अपनी चंगाई ले लो. Right now. इसी समय. Right now. इसी समय. Hallelujah. Hallelujah. Raga braga dere braga dara braga dara baba. Raga dara braga dara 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 braga sakara braga dara dara dara. Now. Be free. Be free. Be free! Be free! Azad ho jao! Be free! Azad ho jao! Be free! Azad ho jao! Da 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 da. Hey! किसी की एक छोटी टांग है जो परमेश्वर लंबी कर रहा है इस समय. Somebody has a short leg that the Lord is healing now. आपकी एक टांग छोटी है इस समय लंबी हो रही है. आपको खिंचाव लग रहा है अपने शरीर में. Someone has a short leg. You're feeling a pull right now. God is healing your leg. महान परमेश्वर की सामर्थ को ले लो इस समय. Receive the power of the Almighty God.
पर मैं पवित्र आत्मा की सामर्थ्य यहाँ पर है। The power of Holy Spirit is here. स्वर्गदूत यहाँ पर है। His angels are here. रबदागा रबरागा रबरागा। Hallelujah, Hallelujah, Hallelujah. रागा रबरागा रमा। परमेश्वर किसी का लीवर चंगा कर रहा है इस समय। Someone's liver is being healed right now. Right now. इसी समय receive your healing. अपनी चंगाई को ले लो। Receive your healing. अपनी चंगाई को ले लो। Receive your healing. अपनी चंगाई को लो। रागा दा ब्रागा दा करा ब्रागा दा रा ब्रागा दे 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 दे। रेगो दा रा ब्रागा दे ने मोरागा दा रा ब्रागा दा रा ब्रागा दा रा बरा बरा। रा ब्रागा दा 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 रा। सर से लेकर पांव तक भर जाओ। From your head to your feet be filled. पवित्र आत्मा से भर जाओ। Be filled with the Holy Spirit. पवित्र आत्मा से भर जाओ। Be filled with the Holy Spirit. More. और रागा दा रा ब्रागा दा रा ब्रागा दा रा बरा बरा। यीशु के नाम में सारी जकड़ी भी हड्डियां खुल रही है यीशु के नाम में। Every bone that is bound is being opened now in Jesus' name. Every hand and feet is opening now. यीशु मसीह आपको चंगा कर रहा है सर से लेकर पांव तक। Jesus is healing you from head to toe now. यीशु मसीह आपको चंगा कर रहा है सर से लेकर पांव तक। Jesus is healing you from head to toe. ले लो इस अभिषेक को। Take this anointing. Come on, come on, come on. Reject karo har ek sickness ko is samay. Reject every sickness right now. Us bimari ko bolo nikal mere sharir se bahar. Tell that sickness leave now. Us blood pressure ko bolo nikal mere sharir se bahar. Tell that blood pressure get out of my body. Rabraga dara braga dene me so kolo braga dina mama mama. पवित्र आत्मा की आग से भर जाओ। Be filled with the fire of the Holy Spirit this moment. स्मिता, स्मिता be healed now. स्मिता चंगी हो जाओ इस समय। स्मिता be healed now in Jesus name. स्मिता चंगी हो जाओ यीशु के नाम में। ब्रागा दारा ब्रागा दारा ब्रागा देने बेरे ले। रिब्रा ला बाबा बाजा का चारा ब्रागा दारा ब्रागा देने। रोसा ब्रा हाथा कारा ब्रागा देरे ब्रेगो डाला मा। लेगो रा ब्रागा दे। सुनेना be healed now in Jesus name. सुनेना चंगी हो जाओ यीशु के नाम में। God is healing you now. प्रभु आपको चंगा कर रहा है। ब्रागा ब्रागा दारा ब्रागा दारा ब्रागा देने ने। Hallelujah, Hallelujah. बीमारी संपूर्ण रीति से नाश हो रही है। Every sickness is being destroyed completely. हर एक बीमारी जड़ से नाश हो रही है। Every sickness is being destroyed from the root. Hallelujah. से कई लोगों को उस जगह में गर्माहट लग रही है। Many people are feeling a warmth right now. पवित्र आत्मा का अभिषेक है ये समय। The anointing of the Holy Spirit is here. पवित्र आत्मा खदेड़ कर निकाल रहा है उस बीमारी को आपके शरीर से। The Holy Spirit is throwing out that sickness from your body now. कमांड करता हूं इस समय कांटे गायब हो जाएं। I command it. मैं कमांड करता हूं सारे कैंसर्स को कि वो गायब हो
जाए इस समय. I command every tumor, every cancer be dissolved, be destroyed now in Jesus name. यीशु के नाम में. In the name of Jesus. मैं command करता हूँ सारे हड्डी के रोग इस समय चंगे हो जाएं. I command every bone disorder be healed now. मैं command करता हूँ बंद कान खुल जाए इस समय यीशु के नाम में. Every shut ear open in Jesus name. Hallelujah. Rabraga zakata rabraga dere. उसकी चंगाई की नदी बह रही है इस जगह में. The river of his healing is flowing in this place. ले लो अपनी चंगाई को. Take your healing now. ले लो अपनी चंगाई को. Take your healing now. प्रभु आपको बैक से आपके पांव में चंगाई दे रहा है. I'm seeing the Lord is healing from your back to your feet. क्या प्रॉब्लम है? बैक में कुछ नहीं है, बस राइट लेग में प्रॉब्लम. राइट नी में. परमेश्वर की हीलिंग यहां से आपके पांव में जा रही है. जस्ट रिसीव करिए इसे. फादर इन द नेम ऑफ जीसस. पिता यीशु के नाम में. परमेश्वर की सामर्थ्य आ रही है आपके ऊपर. द प्रेजेंस द पावर ऑफ गॉड इज कमिंग ऑन यू. In Jesus' name, Yeshu ke naam mein, I command her leg to be healed right now. Main aadesh deta hu unke paon ko complete healing. Puri tarah changa ho jao. Right now, isi samay. Be healed now. Change ho jao. Be healed now. Change ho jao. Ab uthao. Guys, can we have the sound? अब नहीं है. आप कुछ ऐसा करिए जो आप पहले नहीं कर सकते थे. एक काम करिए, वहां से भाग उधर भागिए, उधर चलिए चलिए चलिए, भागिए भागिए भागिए. कम ऑन कम ऑन कम ऑन कम ऑन. अभी बताइए
इधर देखिए, इधर देखिए, जब भी प्रभु चंगा करता है उस समय एक्ट करना बहुत जरूरी है. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. अभी बताइए क्या हुआ. I can move my leg freely and there is no pain and no buckling at all. कोई दर्द नहीं है, कोई बकलिंग नहीं. Most of कितने समय से था ये? Since some one or two years. Most above all, I came praying whole way from Dehradun and I requested him today through Pastor Ankit. Put your hand, right hand on my head. That's what he has done. मैं देहरादून से ये प्रार्थना करती हुई आई कि आज अपोस्टल अंकित अपना दाहिना हाथ मेरे ऊपर रखे. प्रभु ने ऐसा ही किया मेरे साथ. उसने यही किया है मेरे लिए. Please, I request you, my name is Mukta. Call me by my name. I was asking him, call me by my name today. और मैं कह रही थी मेरे नाम से मुझे बुलाओ. Amen. God bless you. God bless you. आपका आशीष दे. अभी ध्यान से सुनिए. Listen to me carefully. It's very important that you obey the instruction. बहुत महत्वपूर्ण है कि आप निर्देश का पालन करें जो कहा जाता है. जब प्रॉफिट ने नमैन को बोला कि जॉर्डन रिवर में जाके 7 बार डुबकी मार. When the prophet told Naaman to go into the river Jordan and take 7 dips into it. उसने कहा मैं क्यों जाऊं गंदी नदी में. He said, why should I go into a dirty river? अगर वो नहीं करता उस इंस्ट्रक्शन को नहीं मानता तो कोड में रहता जिंदगी भर कोड में मर जाता. इफ ही वुड नॉट हैव ओबेड द इंस्ट्रक्शन ही वुड हैव लिव्ड इन दैट लेप्रसी एंड डाइड इन दैट लेप्रसी. आप जानते हैं कितने लोग ऐसा हो नहीं सकता कि आप इस मीटिंग में आए और आप चंगे ना हो. दिस कैन नॉट बी दैट यू कम टू दिस मीटिंग एंड डोंट रिसीव हीलिंग. पर कितने लोग अपनी हीलिंग को एक्ट नहीं करते. बट मेनी पीपल डोंट एक्ट ऑन देयर हीलिंग. वो बैठे रहते हो कहते हैं दिस है ना क्या जरूरत है. और जब घर जाते रहते हैं उससे पहले शैतान चुरा लेता है वो चंगाई. They sit in their place and say, "What is the need?" And before they reach their house, the devil steals their healing away. वो यीशु मसीह जिसने आपके लिए कोड़े खाए. The Jesus who took stripes for you. जो थोड़ा सा आप कर सकते हो वो ये है कि अपनी कंफर्टेबल चेयर को छोड़कर गवाही दे सकते हो कि उस यीशु ने मुझे चंगा किया. The little you can do for him is leave your comfortable chair and testify what he has done for you. Amen. So हम लोग ये आराधना करेंगे और जैसे जैसे आराधना कर रहे हैं आप टोटली फ्री हो रहे हैं. और उसके बाद मैं चाहता हूं आप सब गवाही दें क्योंकि गवाही इस बात का प्रूफ है कि यीशु मसीह जीवित है. As they worship, you come and testify what God has done for you because what the testimony is the proof what God has done for you. Devil hate करता है जब testimony. अभी जब हम लोग testimony लेने लगे हमें सुबह शाम गालियां आती हैं अपने पेज में. The devil hates when people testify the name of Jesus. Since we started taking testimonies, we receive so many hate comments day and night. कि ये बेवकूफ बना रहे लोगों को, ये fraud है, ये पैसे दिए हैं, ये actors हैं. That they are scamming people. These are paid actors. इसीलिए. This is why. कितने लोगों को बोलेंगे करोड़ों खड़े हो जाएंगे कि हमें चंगा किया यीशु मसीह ने. How many people will they say that they are not speaking the truth because crores can stand and say Jesus has healed me. ये होना चाहिए कि जितनी जुबानें उल्टा बोल रही हैं उससे 100 गुना ज्यादा जुबानें बोले गवाही दें कि हमें यीशु ने चंगा किया. But the number of people that say that this is not true, more number of people, 100 times more people should rise up and say, I have been healed by Jesus. Amen. So मैं चाहता हूं आप सब लोग अपने हाथों को खड़ा करें इस समय. और अगर आप विश्वास करते हैं कि आपको प्रभु ने भी चंगा कर दिया है तो आत्मा और सच्चाई से उसकी आराधना करें और उसके बाद हम गवाही लेंगे. Everybody lift up your hands and if you believe God has healed you, worship him in spirit and truth and after that we'll take testimonies. तेरे कोड़े खाने से मिली चंगाई, खून के वसीले से पाऊं शिफा. सूली पे हर घाव ने बख्शी मेरी जिंदगी, कोई बीमारी अब ना छू सके. Come on, church. तू चंगा करता है और जोर से तू चंगा करता. Come on, declare this. यीशु तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है. यीशु तू जीवन देता है, तू
चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है। मुश्किलों और दर्द में यीशु नाम पुकारूं, सारा डर निकल जाए जब तुझको निहारूं, तेरे वायदों पे मैं अटल दृढ़ बना रहूं, हालात हर वचन से बदलूं, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है। Come on, church, worship. यीशु तू जीवन देता है, स्वर्ग से धरती पे बरसे तेरी चंगाई, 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 स्वर्ग से धरती पे बरसे बरसे बरसे, स्वर्ग से धरती पे बरसे तेरी चंगाई, स्वर्ग से धरती पे बरसे तेरी चंगाई, धरती पे बरसे तेरी चंगाई, स्वर्ग से धरती पे बरसे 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 बरसे, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा। हालेलुया। अब जानते हैं, जब प्रभु ने मुझे सेवकाई में बुलाया, सबसे पहला जब उसने मुझसे बात करी, मैंने एक आत्मिक दर्शन को देखा। When the Lord called me for ministry, the first thing that he I saw a vision. I saw him on the cross. मैंने उनको क्रूस पर देखा। और वहां से वो मुझसे बात कर रहे थे। And he was speaking to me from there. और उन्होंने कहा, And he said,
My people are still suffering even after I suffered for them. मेरे लोग आज भी सताव सह रहे हैं जबकि मैंने उनके लिए सताव को सह लिया. And he said, go and pray for the sick and I will heal them. उसने कहा जाओ और बीमारों के लिए प्रार्थना करो और मैं उनको चंगा करूंगा. And he said, tell them. और उसने कहा उनसे कह दो. That healing is a manifestation of my love. कि चंगाई मेरे प्रेम का सबूत है. चंगाई उसके प्रेम का प्रगटीकरण है. Healing is the manifestation of his love. वो चंगा आपको इसलिए करता है क्योंकि आपसे प्रेम करता है. He heals you because he loves you. Amen. अब ये समय है. Now this is the time. उस महान प्रभु यीशु मसीह की हम महिमा करें. That we will glorify that great Lord Amen. Jesus. अपने शरीरों को चेक करो इस समय. Check your bodies now. अपने शरीरों को चेक करो जो आप नहीं कर सकते थे जल्दी से. Come on. Check your bodies and do what you could not do before. अगर आपके साथ कोई आया है जो चल नहीं सकता था उनको बोलिए चलिए. अगर कोई झुक नहीं सकता था उनको बोलिए झुकिए. If someone has come with you who could not walk, tell him to walk. अगर आपके साथ कोई आया था जिनको सुनाई नहीं देता उनकी हियरिंग चेक करिए. Somebody who could not hear, test their hearing now. इसी वक्त चेक करिए. Check it now. अब मुझे बताइए कितने लोग चंगे हो गए अपने हाथों को उठाएं. Tell me how many people लोग चंगे हो गए अपने हाथों को ऐसे हिलाएं. Lift your hand if you have been healed. जो लोग चंगे हो गए अपने हाथों को उठाएं. Those who are healed, lift your hand. बाकी लोग बैठ जाएं. जिनके हाथ खड़े हैं वो खड़े रहें. The rest of you sit down. Only those whose hands are up, stay up. और आप दाईं तरफ आ जाइए, बाईं इधर की तरफ आ जाइए जल्दी से. प्लीज कम टू दिस. सारे लोग जो चंगे हुए जल्दी से इधर आ जाइए. ये समय है हम प्रभु यीशु मसीह की महिमा करेंगे. एवरीवन हु इज हील्ड कम टू दिस साइड. दिस इज द टाइम वी विल ग्लोरीफाई द लॉर्ड जीसस. जल्दी से आ जाइए, जल्दी से आ जाइए. हम जल्दी से गवाहियां लेंगे. हम ये समय है कि उस महान परमेश्वर की हम महिमा करें जो जीवित परमेश्वर है, चंगा करने वाला परमेश्वर है, कभी बदलता नहीं है. आमेन. हालेलुया, हालेलुया. अपोस्टल जी, हमारे जीवन में हमारे भाई, हमारे बीच में भाई रुहान है. माइक की आवाज कम क्यों है इनकी? हाँ जी बताइए. हमारे साथ रुहान आए हुए हैं और सिस्टर शरीन के बेटे हैं. ये लोग हांगकांग से हैं और सिस्टर शरीन बताती हैं कि ये जब 5.5-6 साल का था तो टीचर्स ने बोला कि ये पढ़ लिख नहीं पा रहा है, इसको देखने में दिक्कत हो रही है. इन्होंने डॉक्टर्स को दिखाया, डॉक्टरों ने कहा कि इसकी प्यूपिल डेवलप नहीं हो रही है, इसकी दाई आँख में स्टिग्मा था और इसको +1.25 नंबर का चश्मा पहनना पड़ गया. इन्होंने FOLJ अक्टूबर 2021 से ऑनलाइन सुनना शुरू किया और इन्होंने हीलिंग रिसीव करनी सीखी और इसके ऊपर डिक्लेरेशन करने लग गए. तब इन्होंने जून 2022 में चेक कराया, 1.25 से 0.75 तक आ गया था पावर. पिछले साल ईस्टर के समय ये यहाँ पर आए, आपने इनके ऊपर हाथ रखकर प्रार्थना की, ले हैंड प्रेयर करी थी. उसी क्षण ऐसा हुआ कि इसको आंखों में धुंधला दिखाई देने लग गया चश्मे के साथ. चेक कराया तो पावर +0.25 आ गया था. फिर ये वापस गए, इन्होंने हीलिंग प्रोक्लेम करते रहे. दिसंबर 2023 में क्रिसमस के टाइम पर जब ये यहाँ आए थे इन्होंने फिर हीलिंग रिसीव करी. उसी क्षण ऐसा हुआ कि इसकी आईसाइट और धुंधली हो गई चश्मे के साथ. यहाँ के डॉक्टरों के पास गए, डॉक्टरों ने कहा इसकी आंखों का नंबर +0.05 हो गया है. और जब वापस हांगकांग गए वहां चेक कराया, आईसाइट परफेक्ट हो गई, पूरी पूरी रिपोर्ट इसकी नॉर्मल आई है. और डॉक्टरों ने ऐसा कहा हांगकांग के, ये फेथ के ही द्वारा हो सकता है, बिना फेथ के नहीं हो सकता. हालेलुया. आप बताइए क्या हुआ था? सो यही था कि भाई इसके लिए हम रिसीव करते थे, पहले हमको रिसीव करना नहीं आता था. तो जब आपके वीडियोस देख के यूट्यूब पे हम सीखे, हम डिक्लेयर करते गए. एंड जब भी आपने इनके ऊपर ले हैंड्स किया है, एवरी टाइम अपोस्टल अंकित, ही गॉट ब्लरी विजन दैट टाइम. लाइक चश्मे में दिखता ही नहीं है उनको, चश्मे के बिना ही दिखता है. एंड द डॉक्टर्स सेड दिस इज नॉट पॉसिबल विदाउट फेथ, दिस इज ओनली पॉसिबल विद फेथ. आमेन. थैंक यू जीसस. ये हमारा परिवार है हांगकांग से, जब भी मीटिंग होती है वो हांगकांग से फ्लाइट बुक करके आते हैं यहाँ पे. दिस इज माय आवर फैमिली फ्रॉम हांगकांग, व्हेनेवर देयर इज अ मीटिंग दे कम फ्रॉम हांगकांग ऑल द वे. और ये मेरा मैसेज है उन सारे लोगों के लिए जो दिल्ली में ऑनलाइन घर से देख रहे हैं और बोल रहे हैं बहुत दूर है छतरपुर. एंड दिस मैसेज इज फॉर ऑल दोस हु आर इन दिल्ली वॉचिंग ऑनलाइन सेइंग छतरपुर इज टू फार अवे. जो भूखे हैं वो देशों से आ रहे हैं. They are coming from nations. Amen. ये हमारा परिवार है. Thank you so much. Yes. हमारे साथ Pastor Raymond हैं जो नेपाल से आए हैं. Pastor Raymond is here with us. Thank you for coming. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Apostle जी हमारे साथ.
हमारे साथ सिस्टर सोनिया हैं यहाँ पर, और बड़ी गवाही हमारे पास ये क्योंकि इनके गले में पिछले 7 महीने से गांठ थी, और हमारे पास तस्वीर भी है इनके गले में जो गांठ थी उसकी वजह से इनको खाने पीने में दर्द होता था, दिक्कत होता था, वो गांठ जब ये कुछ निगलती थी तो वो गांठ भी हिलती थी और उनको बहुत पेन फील होता था। तो ये कम्युनियन तो ले रही थी, 7 महीना हो गया था, और ये विश्वास से आई थी जब यहाँ पर बैठी, इन्होंने कहा आज 24 मार्च जब हीलिंग सभा थी कि आज मैं यहाँ से चंगी होकर जाने वाली हूँ, तो इन्होंने कुछ महसूस किया उस समय और इन्होंने कहा जब मैं यहाँ से बाहर निकलूंगी मैं पूरी तरह चंगी होकर जाऊँगी। अगली फोटो है जहाँ पर कोई गांठ नहीं है, पूरी तरह गला चंगा हो चुका है, हील हो चुका है। Amen. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Amen. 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 Hallelujah. Praise God. Apostle ji, हमारे साथ brother गौरव हैं। इनकी wife को 8 साल से ये लोग conceive नहीं कर पा रही थी, इनकी wife जो कंचन जी हैं conceive नहीं कर पा रही थी। 4 मार्च को ये पहली बार यहाँ पर आए। आपने यहाँ से वर्ड रिलीज किया कि जिनके बेबी नहीं है वो रिसीव करिए, परमेश्वर आपको बच्चा दे रहा है। जब ये 6 मार्च को इन्होंने रिपोर्ट टेस्ट कराई तो उसमें पॉजिटिव आया, उससे पहले हमेशा नेगेटिव रिपोर्ट आती थी इनकी। 8 साल के बाद आप बताइए, 8 साल से नेगेटिव आता था, नहीं हो रहा था, रेगुलर इलाज चल रहा था। हमने 24 फरवरी को टेस्ट कराया तो नेगेटिव, 29 फरवरी को कराया नेगेटिव। जब मैं यहाँ 4 मार्च को आया और लपरीत ने बताया कि यहाँ पर चलना है, मैं ठीक चलूँगा वहाँ पर एफओएल चर्च, तो मैं पहली बार आया था 4 मार्च को। तो 6 तारीख को मैंने आइक्लॉइड हॉस्पिटल टेस्ट कराया तो पॉजिटिव। हालेलुया, कम ऑन, प्रेज गॉड। जो मनुष्य के लिए असंभव है वो परमेश्वर के लिए संभव है। हालेलुया। हमारे साथ सिस्टर स्तुति हैं, ये 16 ईयर्स की हैं। ये बता रही हैं जब ये 3rd स्टैंडर्ड में थी तब से इनकी नी में एक प्रॉब्लम होनी शुरू हो गई। जैसे ही इनका पैर थोड़ा सा मुड़ता था, हड्डी में प्रॉब्लम थी, तो वो इनकी नी पूरी ट्विस्ट हो जाती थी एंड इट वाज वेरी वेरी पेनफुल। और आज जब आपने प्रार्थना करी, इन्होंने ट्राई किया अपना पैर मोड़ के देख के, देयर इज नो पेन एट ऑल, शी इज कंप्लीटली हील्ड। स्तुति, बच्चे आप क्यों रो रहे हो? I believe that it won't happen again. I'm really happy. I'm so grateful to God that it's not happening. How long were you suffering like this? It started in 3rd standard. My patellar bone, which helps your kneecap to move. Whenever I used to twist my leg a little bit too much, in both of my legs, unknowingly it happens and I used to fall down in school and wherever I used to play, I stopped doing a lot of sports. It will never happen again. Amen. Amen. Just speak freedom. In Jesus' name, from the crown of your head to the soles of your feet, I just release healing. Be healed. Amen. Bless you. Bless you. Hallelujah. Praise God. Amen. Hallelujah. Apostle ji, हमारे साथ सिस्टर आस्था हैं, कह रही हैं 2015 से इनके कमर में एक्सीडेंट के बाद ये पीछे झुक नहीं पाती थी और इतनी एक्सक्रूशिएटिंग पेन होती थी कि इनको डॉक्टर के पास जाकर इंजेक्शन लगवाना पड़ता था, 3-4 दिन का रेस्ट लेना पड़ता था और दवाई खानी पड़ती थी उससे बाहर आने के लिए। और ये 9 साल तक इस दर्द से जूझ रही थी कि ये पीछे की तरफ नहीं झुक पाती थी या आगे की तरफ झुकने में इनको तकलीफ होती थी। आज जब आपने उन सिस्टर के लिए बोला कि आपके बैक से लेकर पीछे तक आपको हीलिंग रिसीव हो रही है, उन्होंने अपनी हीलिंग रिसीव करी और इन्होंने पीछे दुख के देखा, वो दर्द पूरी तरह जा चुका है, प्रभु यीशु मसीह ने चंगा कर दिया इनको। आमेन, हालेलुया, प्रेज गॉड, आमेन, आमेन। अरे आइए थोड़ा खड़े हो जाएं, थोड़ा आराधना करते हैं परमेश्वर की। आमेन। जैसे जैसे आप आराधना करेंगे, फॉरएवर यंग, आमेन, हालेलुया। मूसा 120 साल का था तब पहाड़ पे चढ़ गया, तो अगर आप चेयर में नहीं भी बैठेंगे थोड़ा टाइम चलेगा। आमेन, हालेलुया। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है। जितने बीमार हैं अपोस्टल जी, हमारे बीच में एक और बड़ी गवाही है सिस्टर रीना की। इनको 13-14 साल से, कह रही है सर्वाइकल था, इनकी बॉडी मूवमेंट में इनको प्रॉब्लम थी और वेरिकोस वेन्स था, डॉक्टर्स ने कहा था कि ये ऐसे ही रहेगा। इनको बहुत दर्द था, इनकी नसों में गांठ हो जाती थी और बहुत दर्द में थी ये।
पिछली जब ईस्टर में आई थी, ये दूसरी तीसरी बार आ रही है, जब ये ईस्टर में आई थी उस दिन ये पूरी तरह चंगी हो गई, दर्द चला गया इनका, इनका जो हाथ बंद था वो खुल गया। वो कह रही है आज भी गांठ तो है लेकिन उसका दर्द चला गया और जो ऊपर सर्वाइकल था वो पूरी तरह चंगा हो चुका है इनका। 13-14 साल से वो, इनका दूसरा बेबी है, वो कह रही मैं परेशान हो गई थी कि दो बच्चे हैं और मैं क्या करूंगी कैसे करूंगी, लेकिन प्रभु ने इनको चंगा कर दिया है। हालेलुया, आमीन, हालेलुया। अभी कोई दर्द नहीं है आपके? नो सर, कोई पेन नहीं है। अभी जो है थोड़ी जकड़न थी, जब आप प्रेयर कर रहे थे तो मुझे बहुत रिलीफ हुआ और मैं चल सकती हूँ। पहले आप चल नहीं सकते थे? सर वो जो गांठें थी उसमें ब्लड जो है जमा हुआ है, डॉक्टर ने बोला है कि वो जो चाहिए वो सब अभी अभी कुछ करके देखिए जो आप पहले नहीं कर सकते थे। अभी भागिए, भागिए, चलिए भागिए, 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 अभी बैठिए, चलिए बैठिए यीशु मसीह के नाम में। बैठ सकते थे आप ऐसे? कोई पेन नहीं है, जकड़न थी पूरी नसों में, सुन रहता था मॉर्निंग में। अभी क्या हुआ? अभी कुछ नहीं, चंगा कर दिया प्रभु यीशु मसीह ने। आमीन, हालेलुया, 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 हालेलुया। एक अद्भुत गवाही है सिस्टर पूजा के जीवन में, ये दिल्ली की रहने वाली हैं और गुड फ्राइडे सर्विस में पहली बार आई थी। कह रही है कि इनको 1.5 साल से इनको पाइल्स यानी बवासीर हो रखी थी, जिसकी वजह से ये सही से बैठ नहीं पाती थी, खड़ी नहीं हो पाती थी, सोने में दिक्कत होती थी, तला हुआ मिर्चेदार मसालेदार खाने में दिक्कत हो रही थी। डॉक्टरों के पास गई थी, उन्होंने कहा ऑपरेशन कराना पड़ेगा, तो इन्होंने देसी नुस्खे अपनाने शुरू कर दिए लेकिन कोई आराम नहीं मिल रहा था। इन्होंने फरवरी 2024 में ऑनलाइन सर्विस सुननी शुरू की और यहां पर गुड फ्राइडे की सर्विस में पहली बार आई थी और उस दिन उन्होंने हीलिंग रिसीव करी। उस दिन से लेके आज का दिन है, ये मसाले में दार भी खा रही हैं, तला हुआ भी खा रही हैं, दवाई नहीं ले रही हैं, प्रभु यीशु मसीह ने बवासीर से चंगा कर दिया इनको। गॉड ब्लेस यू सिस्टर। आपका नाम क्या है सिस्टर? मतलब बहुत ज्यादा मतलब इसमें प्रॉब्लम होती थी। नहीं, आपका नाम क्या है? पूजा। पूजा जी, पूजा, प्रभु यीशु मसीह बहुत प्यार करते हैं आपसे। आमीन, आमीन, हालेलुया, हालेलुया, प्रेज गॉड। अपोस्टल जी, ये हमारे साथ बहन गुड्डी हैं, ये भाटी माइन से आई हैं, पहली बार आज यहाँ पर आई हैं। 15 साल से इनको लीवर में समस्या थी, डॉक्टर को ये दिखा रही थी, फोर्टिस में इनका इलाज चल रहा था, डॉक्टर ने कहा था कि कोई क्योर नहीं है, नहीं ठीक हो पाएगा। आज ये वहाँ बैठी थी, आपने बोला लोगों के लीवर चंगे हो रहे हैं, पवित्र आत्मा का सामर्थ्य इनके ऊपर आया, इनको लगा कुछ खिंचाव सा हो रहा है, खिंचा सा है, अब ये कह रही है इनका दर्द बिल्कुल चला गया। अभी आप बताइए क्या हुआ था? ये लीवर का दर्द रहता था ना जी 10-15 साल से, तो मैं आज 4th-5th साल है प्रभु में आई हूँ, 32वां भी लिया हुआ है। मैंने कहा प्रभु सब कुछ तू जानता है, मैं दवाई छोड़ दी। अभी क्या हुआ? अभी क्या हुआ? अभी यहाँ थोड़ा सा ऐसे जैसे खिंचावन ऐसे हुआ था। ठीक है, अब आप टेस्ट कराइए और फिर रिपोर्ट लेके आइए अगले हफ्ते, उसकी धन्यवाद। ठीक है, आमीन, आमीन, आमीन। तेल पानी लगाती हूं को प्रभु जी जी जी। चलिए गाइस, विल क्विकली टेक टेस्टिमनीज। हालेलुया, हमारे साथ सिस्टर मीना हैं, ये बता रही हैं इनको 5-6 साल से कमर में प्रॉब्लम थी और ये 5 मिनट से ज़्यादा खड़ी नहीं हो पाती थी, इनके पैरों नी और पूरी एड़ियों तक दर्द आ जाता था। आज जब आपने प्रार्थना करी, इन्होंने चेक करके देखा, दर्द का कोई भी लक्षण नहीं है, ये काफ़ी देर से खड़ी है अपनी गवाही देने के लिए और बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ इनको। हालेलुया, गॉड ब्लेस यू सिस्टर, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू। चलिए अपोस्टल जी, एक और बहुत बड़ी गवाही है और मुझे नहीं लगता कि 15 मिनट में भी मैं जस्टिस कर पाऊंगा इस गवाही के साथ। 2008 में इनको सर के पीछे ट्यूमर था और उस ट्यूमर के ऑपरेशन की जो आखिरी स्टेज का था, उसके बाद इनके ऑपरेशन के बाद इनका पूरा मुंह जैसे आप देख रहे हैं मुड़ा हुआ, इनको बोलने की स्पीच की एबिलिटी चली गई थी, ये ठीक से बात नहीं कर पाती थी और इनके पाँव के नीचे नसें जकड़ी हुई थी। जब आपने आज वचन रिलीज किया कि किसी की छोटी टांग है वो ठीक हो रही है, जब ये आई थी यहाँ पे इनके साथ आई थी और इनको लेके आई और लंगड़ाते ऐसे आप चलते, इनकी एक टांग छोटी थी, इनकी एक टांग छोटी थी, इनके पाँव में गांठ थी, जकड़न थी नसों में, इनसे बोला नहीं जा रहा था ठीक से। मुंह नहीं खुलता था, नहीं मुंह नहीं खुलता था। इनको दिखाइए कैमरे में, आप देखिए वो कह रही है उनका मुंह नहीं खुलता था, मुंह खुलने लगा। मेरे को गवाही देने का मौका मिले, पहले गवाही नहीं दिया था मैंने जीसस का, कि आज मेरे को पूरी चंगाई मिल गई है यीशु के नाम से, पूरी महिमा और आदर प्रभु यीशु को देती हूं यीशु के नाम से। सो आप बताइए इनके पांव छोटा था, इनके पैरों में ना जकड़न थी, तो आपने बोला था कि जिसके भी जकड़न है नसों में चलते हैं छोटी, ऐसा लग रहा था मुझे कि छोटी पैर है मेरी। चल के दिखाई, पहले कैसे चलते थे? पहले मैंने ऐसे ये लेके चल रहे थे। आप लेकर आए थे आज? मैं अपने आप जा रही हैं,
हम पकड़ के लेके आए। Come on, church, hallelujah! Jesus is alive! Yeshu zinda hai! एक मिनट, आप माइक दीजिए उन्हें, माइक दीजिए। आप अगली बार जब आएंगी यहाँ पे, जी, आप आज फर्स्ट टाइम आए हैं। मैंने ईस्टर को ऑनलाइन सुना था, जी, मेरे को आपके वचन बहुत अच्छे लगे, अब मैं और भी गहराई में जाना चाहती हूँ। अगली बार जब आप आएंगे तो आप भागते हुए आएंगे यीशु के नाम में। फादर, आई रिलीज कंप्लीटली इन जीसस नेम, आमेन, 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 हालेलुया, हालेलुया। अपोस्टल जी, सिस्टर रामरति के जीवन में प्रभु ने अद्भुत काम किया है। बताती हैं कि इनको 4-5 साल से घुटनों में तकलीफ थी और ये पैर इतना भी नहीं उठा पाती थी, और डॉक्टर ने बोला था ऑपरेशन होगा तभी ठीक होगा, लेकिन आज ये पहली बार आई हैं छतरपुर से और कह रही हैं इन्होंने अपनी चंगाई रिसीव करी और ये अपना पैर उठा पा रही हैं। आप पैर नहीं उठा सकते थे? नहीं, दर्द होता था बहुत ज़्यादा। अभी उठाइए। अब ठीक है, बिल्कुल दर्द नहीं है? नहीं। चलिए थोड़ा भाग के देखेंगे हम साथ में, चलिए रेडी, चलिए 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 भागे, प्रभु यीशु मसीह पूरा चंगा कर रहा है आपको। आमेन, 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 हालेलुया, हालेलुया। उतने बीमार हैं चंगे हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। जितने बीमार हैं चंगे हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है। जितने बीमार हैं चंगे हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। ओ जितने बीमार हैं चंगे हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। वो मौजूद है, मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है। ना हालातों से डर, थोड़ा विश्वास कर, वो तेरा हौसला दे। ना हालातों से डर, थोड़ा विश्वास कर, वो वफादार है, थोड़ा रख तू सबर, थोड़ा रख तू सबर, थोड़ा रख तू सबर। जितने दिन तुझे काम हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। तुझे काम हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। हालेलुया। अपोस्टल जी, एक और अमेजिंग गवाही है बहन सातों में मेरे साथ। इनको 1 साल से स्लिप डिस्क था और ये कह रही है कि ये झुक ही नहीं सकती थी। ये कह रही है झुक, इतना दर्द था इनकी बैक में कि झुक नहीं सकती थी। 1 साल हो गया, आज जब ये आई आराधना कर रही थी, आपने वचन रिलीज किया, इनकी बैक पूरी तरह आजाद हो चुकी है। सो आप नहीं, यू कुड नॉट बेंड एट ऑल। देयर इज अ लिटिल बिट ऑफ स्ट्रेन, बट आई कुडंट बेंड एट ऑल, एट ऑल, आई कुडंट बेंड एट ऑल, बिकॉज़ देयर वाज सो मच पेन। बट नाउ व्हेन यू कैन यू शो अस व्हाट हैपेंड, कम ऑन। वो कह रही है बिल्कुल भी नहीं झुक सकती थी 1 साल से। She could not bend at all since 1 year. Hallelujah. And Jesus has healed her. और यीशु यहाँ चंगा करता है। Amen. I want to say something. I want to give you a news. मैं आपको एक खबर देना चाहता हूँ। That Jesus is alive at FOLJ Church. कि यीशु मसीह FOLJ Church में जिंदा है। Let me say that again. Jesus is alive at FOLJ Church. यीशु मसीह FOLJ Church में जिंदा है। Amen. यहाँ पे हम केवल यीशु मसीह की कथा नहीं बताते। We don't just... वो जीवित आता है यहाँ पे और वही माइटी काम करता है जो वो कर रहा था 2000 साल पहले। हम सर, we don't just tell you the story of Jesus. He comes here and he heals and he manifests himself.
हालेलुया। अपोस्टल जी, भाई ललित के जीवन में प्रभु ने बड़ा काम किया है। कह रहे हैं 2 साल से इनके टेल बोन में दर्द होता था, वो बैठने में दिक्कत होती थी और जब लेट के उठते थे तब दिक्कत होती थी। डॉक्टर को दिखाया, उन्होंने कहा कि उसकी हड्डी हिली हुई है, इस कारण दर्द है, और ये दवाइयां ले रहे थे। लेकिन आज जब यहाँ आए थे, पहली बार आए हुए हैं, आज जब यहाँ आए थे बैठे थे तब भी दर्द था, लेकिन जब चंगाई रिलीज हुई है इन्होंने रिसीव करी और दर्द पूरी तरह गायब हो चुका है। प्रभु ने चंगा कर दिया इनको पूरी। आमेन, हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। Okay, can we quickly take testimonies? Apostle जी, हमारे बीच में भाई हैं वासुदेव, आसाम से पहली बार आज यहाँ पर आए हैं। 2018 में इनका ब्रेन का ट्यूमर का सर्जरी हुआ था, 2018 में। उसके बाद इनको क्लॉस्ट्रोफोबिक नाम की बीमारी हो गई थी, जिसमें क्या होता है कि अगर एक जगह पे 20 से ज़्यादा लोग होंगे तो इनका सर फटता था। अगर 20 से ज़्यादा लोग हैं बातें कर रहे हैं, इनका सर फटता था। आज ये कह रहे हैं वहाँ बैठे थे, इनको लगा गर्माहट इनके ऊपर आई, इनको पूरे शरीर में गर्माहट लगी। ये कह रहे हैं यहाँ पे इतने लोग चिल्ला रहे हैं, इनको कुछ भी नहीं हो रहा है, अभी पूरी तरीके से सेट फ्री हो चुके। कितने समय से थी आपको ये बीमारी? प्रेज द लॉर्ड। मेरा नाम वासुदेव है पोदर, मैं गुवाहाटी से, आसाम से आया हूँ। सारे काफ़ी सारे लोग जानते होंगे गुवाहाटी के बारे में। सर 2018 में मेरा जब ट्यूमर सर्जरी हुआ था, उसके बाद में मुझे इतना क्लॉस्ट्रोफोबिक का प्रॉब्लम होता था, अगर एक जगह में सोचे कि 15-20 लोग जन रहते थे ना, मैं उस जगह में एक सेकंड के लिए भी रुकता नहीं था, मैं निकल जाता था। इवन दैट 4-व्हीलर में मैं सफ़र नहीं कर पाता था रोड में, कि गाड़ियाँ अगर जाम लगता था तो मेरे घुटन सा महसूस होता था जो क्लॉस्ट्रोफोबिक। आज भी जब मैं बैठे हुए थे तब बार बार पीछे मुड़ के देखता था कि कहीं दरवाज़ा ना बंद कर दें। बट पता नहीं, जब प्रेयर शुरुआत हुआ, प्रेयर किया, एक अचानक से ऐसा गर्मी महसूस हुआ कि मैं शायद कहीं राजस्थान में ना चला गया था। और तब से लेकर आज अभी तकरीबन 1000 से ऊपर होंगे, बट आई एम फीलिंग रियली गुड एंड हील। आमेन, और हालेलुया। एक वचन प्रभु का मुझे याद आया जो इसाया 40:41 में शायद लिखा है कि डोंट फियर, मत डर। और प्रभु का हर एक वचन हमें हर एक दिन कहते हैं, मत डर, मैं तेरा दाहिना हाथ पकड़ कर तुझे अगुवाई करूंगा, क्योंकि मैं तेरा परमेश्वर हूं। हालेलुया, थैंक यू लॉर्ड जीसस, हालेलुया। अपोस्टल जी, सिस्टर सीमा के जीवन में प्रभु ने बड़ा काम किया है। इनको 1 साल पहले ये बेबी हुआ, और बेबी होने के बाद इनको 1 साल तक घुटनों में दर्द था। ऐसा दर्द था कि कुछ छू भी जाए घुटनों में तो उनका दर्द भीषण हो जाता था। कह रही है कि ये खड़ी भी नहीं हो पाती 3 देर, और आज पहली बार बच्चे को गोद में लेके इतनी देर खड़ी रही हैं क्योंकि प्रभु यीशु मसीह ने इनके घुटनों को चंगा कर दिया है। आप बताइए बहन, क्या हुआ था? आप बताइए। प्रेज द लॉर्ड। मेरे घुटनों में इतना दर्द था कि जरा सा टच भी हो जाता था बहुत दर्द होता था, और मैं इसको लेके चल नहीं पाती थी। अभी मैं सीढ़ी भी चढ़ी हूँ तो मेरे बिल्कुल भी दर्द नहीं हो रहा। मेरा टॉप फ्लोर पे घर है तो मैं जब सीढ़ियाँ चढ़ती थी तो मैं कहती हूँ यीशु की लहू की जय, मैं यीशु का नाम लेके चढ़ती थी सीढ़ियाँ रुक रुक के, लेकिन अभी जो मैं सीढ़ियाँ चढ़ी हूँ बिल्कुल भी दर्द नहीं हुआ। एक मेरी गवाही और बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये मेरा बेबी 42 साल में हुआ था तो डॉक्टर्स ने कह दिया था कि ये मेंटल होगा, आप इसको हटा सकते हैं, लेकिन परमेश्वर पे मेरा भरोसा था कि प्रभु ने इतने साल बाद मुझे दिया है, मेरे 2 बेटे और हैं। जब ये पैदा हुआ परमेश्वर ने इसके लिए सारी तैयारी कर रखी थी, अच्छा रूम था, अच्छे डॉक्टर्स मिले, स्पेशल डॉक्टर्स मिले, और जब ये पैदा हुआ तो एक भी बीमारी नहीं, जिससे डॉक्टर सब लोग कहते थे कि ये पागल होगा। आमेन, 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 यस। अपोस्टल जी, एक और बड़ी गवाही है मेरे पास बहन चांदनी की। इनको 6 साल से उसको सुनने में तो एलर्जी लगेगा, लेकिन ये कह रही है कि ये सांस नहीं ले पाती थी, रेगुलर नेबुलाइजर पड़ती थी, और जो स्टीरॉइड होते हैं इंजेक्शन, जो आखिरी इलाज है मेडिकल साइंस के पास, वो तक सब कुछ कर लिया, लेकिन वो एलर्जी इनको नहीं छोड़ती थी। इन्होंने ठंडा खाना पीना सब बंद कर दिया था, खट्टा ठंडा सब कुछ बंद कर दिया था। 15 दिन पहले आपको ऑनलाइन देख रही थी, तब इन्होंने अपनी चंगाई को ग्रहण किया। उस दिन से 15 दिन से कोई दवाई नेबुलाइजर नहीं है, बंद है सब कुछ, ठंडा खा पी रही हैं, लाइफ एकदम नॉर्मल हो चुकी है। आप बताइए बहन, क्या हुआ था? मैं पास्टर जी 15 दिन पहले 20 दिन पहले मैंने आपको ऑनलाइन देखा, तो आपने कहा कि कब तक इन बीमारियों को सहते रहोगे, अपने ऊपर इन पर अधिकार लो, और बीमारी अभी छोटी है उसको बड़ा होने का इंतज़ार मत करो, उसको अभी से ही डांटो। तो मेरे हस्बैंड कहते थे इसके लिए प्रार्थना कर, मैं कहती थी क्यों, मेरा प्रभु है ना, अपने आप देखेगा, अपने आप ठीक करेगा वो। तो उन्होंने आपको देखा, वो कह रहे थे देख पास्टर जी भी यही बोल रहे हैं, इसको डांट अपने ऊपर से, इसको मतलब प्रार्थना कर। तो मैंने प्रार्थना की, डांटना स्टार्ट किया इस बीमारी को, तो मेरे को 3 दिन हो गए, 3 दिनों से मैंने देखा मेरे को कोई मतलब खांसी नहीं उठ रही। मेरे को खांसी उठती थी ना पास्टर जी तो मतलब 1.5 घंटे तक बंद नहीं होती थी, और जैसे टीवी वाले को कफ निकलता है ना ऐसे, जब तक वो कफ पूरा क्लियर नहीं होता था ना तब तक मेरे को खांसी उठती रहती थी। और मैंने अब लास्ट
पंद्रह बीस दिन पहले तो इतना मेरे को नेबुलाइजर सुबह शाम लेना स्टार्ट, मैंने सारे देसी नुस्खे अपना लिए, कुछ भी मेरे को किसी चीज़ से कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा था। और मैंने लास्ट मेरे को डॉक्टर ने बोला एक इंजेक्शन होते हैं वो लगा लो, अगर इससे आराम लगता है तो ठीक है, नहीं तो ये एलर्जी रहेगी, ये कभी ठीक नहीं होती। अभी फिर क्या हुआ? पंद्रह दिनों पहले जब मैंने प्रार्थना करनी स्टार्ट की, 3 दिनों बाद मेरे को रात को एकदम धसका बना, मैं उठी, मैंने सोचा दवाई ले लेती हूँ, पर नहीं, प्रभु ने कहा नहीं प्रार्थना कर, मैंने प्रार्थना करी, तुरंत मेरे को आराम लग गया और मेरे को 15 दिन से अब कोई भी खांसी नहीं है, कोई हालेलुया, सांस लेने में भी मेरे को प्रॉब्लम होने लग गई। प्रेज गॉड, गॉड ब्लेस यू सिस्टर। डॉक्टर कह रहा था ये अस्थमा बन जाएगा आगे जाके, लेकिन वो पूरी तरह चंगी हो चुकी है। आमेन, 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 हालेलुया, गॉड ब्लेस यू। हालेलुया। हमारे साथ सिस्टर शालिनी हैं, ये आज पहली बार आई हैं उत्तराखंड से ट्रैवल करने, संडे चर्च अटेंड करने के लिए। इनको 7-8 साल से पेट में स्वेलिंग रहती थी, इन्होंने डॉक्टर को भी दिखाया पर दवाई के बाद भी इनको आराम नहीं मिला। तो जब ये आज आ रही थी, ये बहुत एक्सपेक्टेशन से आ रही थी कि आज मैं जा रही हूँ, इनके पेट में सूजन रहती थी, सूजन, जब आप आए थे आज थी सूजन? हाँ, मेरी ये सूजन काफ़ी साल से थी, जब मैं बड़ी ही होती गई वैसे ही थी मेरे पेट में, पर मैंने कभी भी अपने पेरेंट्स को नहीं बताया था, पर मैंने एक बार खुद से दिखाया तो मुझे पता चला मेरे पेट में सूजन है। तो मैं आज जब मैं यहाँ कुर्सी में बैठी थी तब यहाँ से बोला कि डिक्लेरेशन करो कि जितनी भी सूजन या बीमारी हैं वो मैं अपने शरीर से, जब मैं डिक्लेरेशन करती हूँ मेरे शरीर से सारी बीमारी सारा दर्द जा चुका था और जितना भी मेरे शरीर का जो भारीपन था परमेश्वर ने मुझे पूरी रीति से आज चंगाई दी, मैं परमेश्वर का बहुत धन्यवाद देती हूँ। और सूजन, सूजन अभी है? अभी नहीं है, सारी सूजन चली गई? हाँ चली है। आमेन, गॉड ब्लेस यू, आमेन, हालेलुया। सर हिना है, ये कह रही है कि इनको 2.5 महीने से इनके बाई तरफ पीठ से लेके घुटने तक दर्द होता था, डॉक्टर ने कहा कि ये साइटिका नाम की बीमारी है और ये उस वजह से बैठने में उठने में दिक्कत होती थी, लेट के उठने में दिक्कत होती थी। यहाँ पर जब बैठी हुई थी तब इनको दर्द हो रहा था, लेकिन जब चंगाई रिलीज हुई है वो दर्द पूरी तरह गायब हो चुका, ये उठ के बैठी बिल्कुल आराम से। उठिए, ऐसे आप नहीं कर सकते थे? कितने साल से? 2-2.5 महीने से कंटिन्यूस दर्द रहता था ये पूरा। अभी कोई दर्द है? अब नहीं है। आमेन, हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड। अपोस्टल जी, एक और गवाही है मेरे पास। पिछले संडे आपने एक भविष्यवाणी का वचन दिया था, आपने कहा था सुनीता, सुनीता आपकी चंगाई के लो। सुनीता जी यहाँ पर मौजूद हैं, 1 साल से इनके बैक में दर्द था, ये काम नहीं कर पाती थी ढंग से और इनको रेगुलर वाइट डिस्चार्ज होता था। जब से आपने वो वचन रिलीज किया है वो पूरी तरह चंगी हो चुकी है, कोई दर्द नहीं है। वो कह रही है मैं घर पर काम कर रही हूँ, कोई समस्या नहीं है। आपको कितने समय से था ये? कितने समय से था? 1 साल से था, वाइट डिस्चार्ज होता था। अच्छा, और इसके बाद कुछ काम नहीं कर पाते थे, हाथ पाँव में घुटने में सारे में दर्द। तो जब प्रभु ने आपका नाम पुकारा उसके बाद क्या हुआ? तो अगले बार, अगले संडे को आप वर्ड रिलीज करें। हाँ। तो मैंने रिसीव करा तो वाइट रिचार्ज बंद हो गया था उसी टाइम। आमेन, हालेलुया, और वो टोटल चंगी हो चुकी है। मैं आपको एक बात और बता रहा हूँ, जब पवित्र आत्मा आपका नाम जाहिर करे, जब पवित्र आत्मा आपका नाम बताए तो आप अपनी जगह छोड़कर आगे आए और गवाही दें। I'll tell you one more thing, when the Holy Spirit reveals your name, leave your place and come and testify. Amen. You will receive your healing that day. आप अपनी चंगाई को उसी दिन लेंगे। Because जब प्रभु आपका नाम पुकार रहा है वो डायरेक्ट आपको हील कर रहा है। Because when the Lord is calling your name, he's healing you directly. Praise God, hallelujah, apostle जी, हमारे पास एक और गवाही है, ये ब्रदर राहुल है। 2018 में इनको यूरिन इन्फेक्शन डिटेक्ट हुआ था, रजौरी में हॉस्पिटल में इनका इलाज चल रहा था। उन्होंने आगे डिटेक्शन जब किया उन्हें पता लगा कि इनके लीवर में एक्चुअल प्रॉब्लम है, उसकी वजह से ये हो रहा है। तो उसकी वजह से क्या होता था कि इनको बहुत पेन होता था मॉर्निंग में उठ के, सुबह गैस्ट्रिक का इनको बहुत पेन होता था, उसकी वजह से इनके होंठ, ये कह रहे हैं कि मोटे हो जाते थे, काले पड़ जाते थे, दर्द इनको बहुत ज़्यादा होता था। ईस्टर के दिन जब ये यहाँ पर आए, आपने यहाँ से वर्ड रिलीज किया था, जिनके भी लीवर हैं वो चंगे हो रहे हैं अभी, ये कह रहे हैं उस दिन के बाद से और अब तक मंडे को इन्होंने जब चेक कराया, इनका पूरी तरीके से जो इन्फेक्शन था, दर्द था, वो चला गया, तब से हील है। आमेन, हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, हालेलुया। हमारे साथ सिस्टर पुनीता हैं, ये भी आज पहली बार आई हैं। ये बता रही है 1.5 साल से इनकी एड़ी की हड्डी में दर्द आता था, तो ये बोल रही है काम तो मैं सारे कर लेती थी लेकिन वो दर्द 24 घंटे इनके साथ रहता था, बहुत ही दर्द में पूरी दिनचर्या का काम करती थी। तो जब आज ये आई और आपने प्रार्थना करी, इनको एक सामर्थ्य सी महसूस हुई कि इनके शरीर में गई है, और उसके बाद इन्होंने उठ के चल के देखा कि ये बिना
दर्द के चल पा रही हैं कि नहीं चल पा रही, और ये बोल रही हैं आप बिल्कुल भी दर्द नहीं है, ये एकदम हील हो चुकी, कोई दर्द नहीं है। धन्यवाद करते पर मेरे का भी धन्यवाद करते सबसे पहले कि एड़ी में बहुत दर्द था और अब मेरे बिल्कुल दर्द नहीं है। आमीन, हालेलुया, प्रेज गॉड, प्रेज गॉड, हालेलुया। हमारे साथ सिस्टर स्नेहलता हैं, ये बता रही हैं कि इनको 4-5 महीने से यहाँ पेट से लेकर नीचे तक सूजन रहती थी, इनकी नसें भी फूली हुई थी, डॉक्टर से इलाज भी चल रहा था इनका, लेकिन आज जब आपने यहाँ से घोषणा की कि गांठें घुल रही हैं, सूजन जा रही है, इन्होंने रिसीव की, इनको ऐसा लगा किसी ने इनको स्पर्श किया है और उसके बाद से ये दर्द पूरी तरह चला गया है, इतनी देर से खड़ी हुई है बिना दर्द के, हालेलुया। आमीन, आमीन, गॉड ब्लेस यू, आमीन। हम लोग थोड़ी सी और तब गवाहियां लेंगे, फिर 5 मोर, ठीक है 5 जल्दी से लेंगे, आइए खड़े हो जाए, थोड़ी देर पहले हम वर्शिप करेंगे क्योंकि ऐसे तो मज़ा नहीं आ रहा है, अगर आप सेलिब्रेट नहीं करेंगे गवाहियों को तो मज़ा नहीं आएगा। आमीन, हमें सीखना है गवाहियों को सेलिब्रेट करना। आमीन, वो है जिंदा खुदा, वो है सबका खुदा, तेरे नजदीक है ना वो तुझसे जुदा, ना वो तुझसे जुदा, ना वो तुझसे जुदा, वो है जिंदा खुदा, वो है सबका खुदा, तेरे नजदीक है ना वो तुझसे जुदा, तब तुझसे आप भी गाइए, ना वो तुझसे जुदा, जितने पापी है सब क्षमा पाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है, जितने पापी है सब क्षमा पाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है, उसकी महिमा, उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है, उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है। हालेलुया, अपोस्टल जी एक और अमेजिंग गवाही है, दिर्मा आनंद जी हमारे पास आए हैं, 3 हफ्ते से वो यहाँ पे आ रहे हैं, इनको 5-6 साल से बीपी था, और इनके शब्दों में बताना चाहूँगा जब आपको यहाँ आए तो क्या लगा। मैं फर्स्ट टाइम आया और मेरे को इतनी शांति लगी, ऐसा लगा मैं दूसरी दुनिया में आ गया हूँ, और मेरा सर इतना भारी रहता था, मुझे नींद नहीं आती थी, और फर्स्ट डे से मेरा जो बीपी था वो 170-115 रहता था, और यहाँ आया तो सेकेंड डे से मैंने देखा, पता नहीं प्रभु की क्या एक प्रेरणा मिली, मैंने दवाई छोड़ दी और मैंने बीपी अपना चेक किया तो मेरा बीपी 80-120 आया, और रेगुलर वही चल रहा है, और मेरे को नींद इतनी अच्छी आती है, बहुत अच्छी आती है, मेरा सर बहुत भारी रहता था, और बहुत कुछ ऐसा लगता है जैसे आनंद में आ गया हूँ, एक स्वर्ग में आ गया हूँ मैं, जबकि मैं पहले बहुत जगह गया था। बहुत प्रभु की बहुत बड़ी महिमा है। आमीन, कम ऑन, बोलो प्रभु यीशु मसीह की। हालेलुया, अपोस्टल जी, सिस्टर शिवानी के जीवन में प्रभु ने बड़ा काम किया है, बताती हैं कि इनका 6 महीने पहले फूड पाइप का ऑपरेशन हुआ था, सर्जरी हुई थी, जिसके कारण यहाँ पर उनको एक डिवाइस लगाया गया था, और उस ऑपरेशन के बाद इनके दाएं पैर में बहुत दर्द रहता था, उठने बैठने चलने फिरने सब में, ये पेन किलर ले रही थी उसको कम करने के लिए, लेकिन फिर भी आराम नहीं था। आज सर्जरी हुई थी फूड पाइप की, उसमें यहाँ पे उन्होंने जो गंदा ब्लड है उसको निकालने के लिए इंसर्शन किया था राइट साइड में, और उसके कारण उसके उनके दाएं पैर में दर्द रहता था उठने बैठने चलने फिरने में। अभी क्या हुआ? अब मैं बिल्कुल ठीक हो गई। आपको क्या क्यों हुआ था, सर्जरी क्यों हुई थी आपकी? मेरे ना फूड पाइप ना कह रहे थे मुड़ गई, उसकी स्टंट डाला था उन्होंने, उसके बाद मेरी लेग में बहुत पेन हो गई, 6 मंथ से मैं बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम में थी, ये मैं सेकंड टाइम यहाँ आई और मुझे हीलिंग मिली। तो आपको सर्जरी यहाँ पे मतलब पाइप बाहर निकला था, यहाँ ब्लड गंदा ब्लड निकालने के लिए यहाँ पाइप डाली थी। तो सिस्टर आपको एक काम करना है, अगली बार आप हमें पिक्चर भेजना, हम आपकी फोटो दिखाएंगे ताकि जितने लोग डाउट करते हैं वो जान लें कि यीशु मसीह जिंदा है, ठीक है। Amen, Amen, God bless you. Hallelujah, praise God. एक मिनट, मैं आपको एक चीज बोल देता हूँ, ध्यान से सुनिए मेरी बात को, वो समय आ रहा है आएगा जब मीडिया में भी हमारा खुल्लम खुल्ला मजाक बनाया जाएगा, मगर उस समय आपको अड़िग खड़े रहना है, आपका अंगीकार होना चाहिए यीशु मसीह ने मुझे चंगा किया है, क्योंकि मैं आपको बता रहा हूं समय आ रहा है जब पूरा हिंदुस्तान देखेगा कि यीशु मसीह जीवित खुदा है। आमीन, हमें डरना नहीं है, हमें घबराना नहीं है, जो यीशु ने हमारे लिए किया है
हमें बोल्ड होके निडर होके बोल रहे हैं कि मुझे मेरे लिए ये मेरे प्रभु यीशु मसीह ने किया है। आमेन। हालातों से डर थोड़ा विश्वास कर, वो फादार है, थोड़ा रख तू सबर, थोड़ा रख तू सबर, थोड़ा रख तू सबर। ना हालातों से डर थोड़ा विश्वास कर, वो फादार है, थोड़ा रख तू सबर, थोड़ा रख तू सबर, थोड़ा रख तू सबर। तेरे जितने रुके काम हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। तेरे जितने रुके काम हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है। उसकी महिमा, उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ। उसकी महिमा करो, बंधन टूट जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है यहाँ, वो मौजूद है यहाँ। हालेलुया। अपोस्टल जी, सिस्टर सुमन हमारे बीच में हैं, ग्रेटर नोएडा से आई हैं। 22 साल से इनको सर्वाइकल की प्रॉब्लम थी, इनके पीछे की हड्डी यहाँ की बड़ी हुई थी पूरी। 3 हफ्ते से आ रही है, इनका ये तीसरा हफ्ता है। ये बोल रही है जब ये पहले हफ्ते आई थी पीछे बैठी हुई थी, इनको लगा कोई गर्माहट सी इनके ऊपर आई है और इनका दर्द चला गया था 50%। आज ये कह रही है दोबारा ऐसा हुआ, ये बैठी हुई थी, गर्माहट आई पूरी तरीके से, ये कह रही है कि इनका दर्द चला गया। 22 साल से हड्डी महसूस नहीं हो रही, आप बताइए। 22 साल से, 22 साल से दर्द था। मैं रोज दवाई या गोलियां खाती हूँ, सिर पर लत्ती भी नहीं रख सकती, कपड़ा नहीं रख सकती, कुछ भी सोया नहीं जाता था, मोड़ा नहीं जाता था मेरे पे। आपकी हड्डी बड़ी हुई थी? आप भी बिल्कुल ठीक है, एकदम चंगी। नहीं, अब मेरी बात सुनिए, हड्डी बड़ी थी आपकी? हाँ, कहाँ की? यहाँ पीछे की। अच्छा, साइकिल था। हाँ, अभी अब असर नहीं ला सकती थी आप? कुछ नहीं, सर नहीं हिला सकती, सो भी नहीं पाती थी सर, सर रात नींद नहीं आती थी। अभी क्या हुआ? आप बिल्कुल सही, एकदम हिलाइए सर, हिलाइए। हालेलुया। 22 साल का सर्वाइकल, आमेन। यहाँ पे कई बच्चे हैं जो 22 साल के भी नहीं होंगे। 22 साल का सर्वाइकल प्रभु यीशु मसीह ने चंगा कर दिया, आमेन। हालेलुया, आमेन। वो चंगा करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया। आप जानते हैं क्यों बाकी लोग हमें बोलते हैं कि ये एक्टिंग कर रहे हैं, ड्रामा कर रहे हैं? क्योंकि भैया हम जीवित परमेश्वर को मान रहे हैं ना, तो जीवित परमेश्वर है तो जीवित काम भी करेगा, इसीलिए वो नहीं समझ सकते। मगर हम जानते हैं हमारा यीशु जिंदा है और आज कल युगाना युग एक सा है और कभी नहीं बदलता। वो यीशु मसीह जिसने मुर्दों को तब जिलाया आज भी करता है, अंधों की आंखें खोली आज भी करता है, बीमारों को चंगा किया आज भी करता है। Amen। वो है जिंदा खुदा, वो है सबका खुदा, तेरे नजदीक है ना वो तुझसे जुदा, ना वो तुझसे जुदा, ना वो तुझसे जुदा। वो है जिंदा खुदा, वो है सबका खुदा, तेरे नजदीक है ना वो तुझसे जुदा, ना वो तुझसे जुदा, ना वो तुझसे जुदा। हमारे साथ ब्रदर भूपेंद्र हैं और ये बता रहे हैं इनकी गर्दन में पीछे एक लंप था, इतनी छोटी सी बॉल के टाइप का, वो उसको हाथ लगाते थे तो पूरा फील होता था और इनको काफी दर्द होता था उस जगह पे। आज जब आपने प्रार्थना करने के लिए बोला और आपने बोला हाथ रखे जिस जगह पे आपको प्रॉब्लम है, इन्होंने अपना हाथ रखा और इन्होंने प्रार्थना करी और इन्होंने चंगाई के वचन की घोषणा करी और उसके बाद इन्होंने चेक किया, अब इनको कुछ फील नहीं हो रहा, कोई दर्द नहीं हो रहा, लंप एकदम गायब हो गया है। आमेन। कितना बड़ा लंप था सर? मतलब हाथ लगाने से पता चलता था, अगर नॉर्मल खड़ा हूं तो ऐसे गर्दन मोड़ने पे भी पता चलता था। अच्छा, अभी प्रातः ये बात खत्म नहीं है। प्रेज गॉड, हालेलुया। ओ जितने बीमार हैं चंगे हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है। ओ जितने बीमार हैं चंगे हो जाएंगे, मेरा यीशु मौजूद है। हालेलुया। पास्टर जी, बड़ी बड़ी गवाहियां हैं। सिस्टर संगीता जी आइए, प्लीज आइए। इनके 12 साल से पांव में दर्द था, राइट लेग में और थंब में, और डॉक्टर के पास गए और हमेशा बने रहता था हाई इंटेंसिटी में। डॉक्टर के पास गई तो डॉक्टर ने कहा इसका इलाज तो हो जाएगा पर आपका पांव फिर यूजलेस हो जाएगा, एंड डॉक्टर्स वर रेडी टू डू दैट एंड शी कंसीडर्ड इट। जब वो आज यहाँ पे आई थी, आज भी दर्द में थी? यस, आज भी दर्द में थी, बहुत दर्द थी। और फिर आपने जब बोन्स के लिए हीलिंग दी, आई रिसीव्ड इट। तो ये क्या बीमारी है? डॉक्टर्स ने क्या बोला था? विच सिकनेस क्या बोला था डॉक्टर ने? बोन मेरा एक्सीडेंट हो गया था तो बोन बिल्कुल मतलब डैमेज हो गई थी, एंड ही सेड कि कॉन्स्टेंट पेन रहेगा, या तो सर्जरी कराओ बट इट विल बी अ डमी, खाली ये डमी सा रहेगा थंब। तो मैंने कहा मैं तो सर्जरी नहीं कराऊंगी कि मतलब, एंड वो कॉन्स्टेंट पेन थी
बट आज अब आपने प्रे करी सो देयर वाज नो पेन. नो पेन. जो लात डॉक्टर्स ने कहा था काम करना बंद कर देगी, यीशु मसीह ने इसको चंगा कर दिया. आमेन. हालेलुया. हालेलुया. प्रेज गॉड. आमेन. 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 बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु दी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु दी बल्ले बल्ले यीशु दी बल्ले बल्ले यीशु दी बल्ले बल्ले. कई लोग हैं वो ऐसे कर रहे हैं. There are some people who are dancing like this. जब प्रभु का वचन कहता है जो तुम बोओगे वो तुम. The word of God says whatever you will sow that also you will reap. जब आप और किसी की गवाही में सेलिब्रेट करते हो. When you celebrate someone else's testimony तो क्या होगा. What will happen. इतनी गवाहियां आएंगी इतनी गवाहियां आएंगी इतनी गवाहियां आएंगी. There will be so many testimonies after testimonies in your life. ये आपका अपना जीवन सेलिब्रेशन से भरा होगा testimony के साथ. That your entire life will be a celebration. तो थोड़ा अपने हाथों को हिलाओ. So move your hands a little bit. Ready हैं आप. थोड़ा बल्ले बल्ले करते हैं शैतान को थल्ले थल्ले करते हैं. Amen. Ready? अपने हाथ उठाओ सारे बंदे. बल्ले बल्ले यीशु दी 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 बल्ले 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 यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखे शैतान नु तू पैरा थल्ले. कम ऑन चर्च. बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले आपकी आवाज नहीं आ रही. रखे शैतान. I can't hear you. नच नच के नच नच के नच नच के आज नच नच दर्शन मनावागे. नच नच के नच नच के आज नच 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 के नच नच के आज नच नच जश्न मनावांगे. नच नच के नच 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 बल्ले बल्ले यहोवा मेरा बादशाह वो करता भला सदा. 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 वो करता भला अपने लोगों के साथ. वो करता भला अपने लोगों के साथ. उसका है अलग अंदाज. यहोवा मेरा बादशाह वो करता भला सदा. यहोवा मेरा बादशाह वो करता भला. नच नच के नच नच के नच नच के आज नच नच जश्न मनावांगे. नच के नच नच के आज नच नच जश्न मनावांगे. नच नच के नच नच के आज नच नच जश्न मनावांगे. नच के नच नच के आज नच नच जश्न मनावांगे. बल्ले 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 यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान तू पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान तू पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान तू पैरा थल्ले. और जोर से. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान. बल्ले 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 यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान नु पैरा थल्ले. बल्ले बल्ले यीशु तेरी बल्ले बल्ले रखिया शैतान नु पैरा थल्ले. हालेलुया. हालेलुया.
Amen. आज का वचन जो आपने सीखा है, the word you have learned today, अगर आप उसे अप्लाई करेंगे आप एक माइटी जायंट बन जाएंगे. If you will apply it in your life, you will become a mighty giant. याद रखिए, वचन को लीजिए, मनन करना शुरू करिए. Take the word and meditate on it. फिर से अपने हाथ को रखिए, अपने दिल पे रखिए अपने हाथ. Keep your heart on your heart again. बोलिए, पवित्र आत्मा, say Holy Spirit, मुझे वचन का प्रेमी बना दे. Make me a lover of your word. पवित्र आत्मा, Holy Spirit, वचन का प्रेम मेरे अंदर उड़ेल दे. Pour out the love for your word in my heart. कि प्रभु दिन और रात मैं तेरे वचन पर मनन करूं. That Lord, I would meditate on your word day and night. प्रभु तेरा वचन मेरे जीवन की सबसे कीमती चीज हो. That your word would be the most precious thing of my life. प्रभु यीशु के नाम में. In the name of Jesus. Amen. Amen. और मैं बता रहा हूं, जैसे वचन कहता है, मैं एक घोषणा आपके ऊपर करता हूं कि आप उस वृक्ष के समान हैं जो बहती हुई नदियों के किनारे बोया गया है. I decree this over you, you are like that tree that is planted by the rivers of living waters. और हर सीजन आप फलों को फलेंगे. And you will bear fruit in every season of your life. आपके पत्ते कभी मुरझाएंगे नहीं. Your leaves will never wither. और जो कुछ आप करेंगे उसमें आप सफल होंगे यीशु के नाम में. And whatsoever you will do, you will prosper in it in Jesus' name. आपका बिजनेस सफल होगा यीशु के नाम में. Your business will prosper in Jesus' name. आपकी मिनिस्ट्री सफल होगी यीशु के नाम में. Your ministry will prosper in Jesus' name. आपका परिवार सफल होगा यीशु के नाम में. Your family will prosper in Jesus' name. हर एक चीज जो आपके जीवन से मकसद रखती है वो सफल होगी यीशु के नाम में. Everything that concerns your life will prosper in Jesus' name. आपकी एक फ्रूटफुल लाइफ होगी. You will have a fruitful life. Fruitful life. फलवंत जीवन. There shall nothing be barren in your life in Jesus' name. आपके जीवन का कोई भी क्षेत्र बांझ या फलहीन नहीं होगा. Amen. और मैं घोषणा करता हूं कि आपके जीवन इतने फलों से लदे हो, बड़ी महिमा आपके पिता की हो आपके जीवन से. That let your life be so filled with fruits that a mighty glory will be given to your father's name. Amen. कि जब बाकी लोग आपको देखें, so that when other people will see your life, तो बोले कैसे पॉसिबल है. They will say, how is this possible? तो आप बोल सकते हो, मेरे यीशु के लिए सब कुछ पॉसिबल है. Then you can say, everything is possible for my Jesus. Amen. Amen. आप ध्यान से सुनिए. Hear carefully. जो लोग critically ill है, anyone who is critically ill, बहुत भीषण बीमारी से, रोग से जूझ रहा पाए, I want to lay hand on you. मैं आप पर हाथ रखना चाहता हूँ. Amen. So हम लोग volunteers एक line यहाँ पे बना देंगे. Volunteers will make a line here. And I'll just, me and Pastor Monica will just lay hands on you. Apostle again, Pastor Monica will lay hands. आप पर हाथ रखेंगे वो. Amen. और बाकी जो लोग हैं आपके लिए हमने खाना बाहर सर्व किया है. And for everyone we have served food outside. एक अनाउंसमेंट है जब पास्टर राम आएंगे. We have an important announcement, so wait for that. Hallelujah. क्या खुश हैं आप लोग? Amen. Praise God. प्रभु की स्तुति हो. Come on, can you clap for Jesus? हम क्यों ना यीशु के लिए तालियां बजाएं? You can do much better than this. आप इससे और बेहतर कर सकते हैं. बोलो प्रभु यीशु मसीह की. Praise be to the living God. Come on, that's a living church. All right, so quickly I'll do some announcements and we'll start with the lay hands. और जल्दी से कुछ सूचनाएं बताऊंगा, उसके बाद हम हाथ रखकर प्रार्थना करेंगे. All right, so mark the date. इस दिन को चिन्हित करिए. 19th of April. 19 अप्रैल. Come on, we have a whole night prayer. संपूर्ण रात की प्रार्थना होगी यहाँ पर 19 अप्रैल को. So how many of you will be here on 19th? Can you wave your hand? क्या आप अपना हाथ हिला सकते हैं अगर आप 19 अप्रैल को यहाँ मौजूद होंगे? Amazing fun this night will be the night of prayer and many things will be there. और यहाँ पर 19 अप्रैल को रात भर प्रार्थना होगी, बहुत से लोग यहाँ पर होंगे. Another date, 28th of April. एक और दिन चिन्हित कर लीजिए, 28 अप्रैल. हीलिंग एंड डिलीवरेंस, चंगाई और छुटकारे की सेवा. यू नीड टू ब्रिंग पीपल हु आर सिक इन देयर बॉडीज बिकॉज़ दैट विल बी द लास्ट डे फॉर देम टू बी सिक.
Amen. और आपको उन लोगों को जरूर लाना है जो शरीर में बीमार हैं, क्योंकि उनकी बीमारी का उस दिन आखिरी दिन होगा. You've already seen a lot of testimonies today. और हमें आज और भी गवाहियां मिली हैं. And they will be mighty, they will be much more. और उस दिन उससे भी ज्यादा अधिक होंगी. Amen. Amen. Do you believe this church? क्या आप विश्वास करते हैं कलीसिया? So bring forth people who are sick in their body and get them delivered. और उन लोगों को ले आइए जो शरीर में बीमार हैं और वो छुटकारा पाएंगे. Quickly want to tell that our connect groups I've started. So if you are not a part of connect groups, scan this code and you can be a part of connect groups. हमारे connect groups शुरू हो चुके हैं. यदि आपने connect group में अभी तक अपना registration नहीं किया है, तो इस QR code पे scan कर लीजिए और उसमें enroll कर लीजिए. Well, if you're here for the very first time, now if you're here for the very first time in Faith Arena, we would like to welcome you on the behalf of Apostle Ankit and Pastor Monica. और अगर आप हम पहली बार फेथ अरीना में आए हुए हैं, तो पास्टर अपोस्टल अंकित और पास्टर मोनिका के तरफ से हम आपका स्वागत करते हैं. Our team will be meeting you in the foyer area. हमारी दल आपको फॉयर एरिया बाहर मिलेगी. In case you know you are here, you please meet them right after the service. They will be waiting for you. We have a small gift to give you, and we can pray for you if you want. और अगर आप पहली बार आए हैं, तो जरूर फॉयर एरिया में हमारे दल से मिलिएगा. आपको एक छोटा सा गिफ्ट हम देना चाहते हैं और आपके लिए प्रार्थना भी करना चाहते हैं. The Father Kitchen is on right now. If you want to have food, you can move out and have food together. और फादर्स किचन खुल चुका है बाहर. आप बाहर जाकर खाना जरूर खाएं और उसके बाद जाएं. Thank you so much, church. धन्यवाद कलीसिया. All right. Live for Jesus. We'll see you next Sunday. और ऑनलाइन दर्शकों को धन्यवाद ज्वाइन करने के लिए. अगले रविवार मिलते हैं. Now, quickly, I just want to one announcement which is there. People who take bus service. Yeah, people who take your bus service. और जो लोग बस की सेवा लेते हैं कलीसिया के लिए. मैं आपसे दरख्वास्त कर रहा हूं कि बस के रुकने तक वेट करिए, चलती बसों में मत चढ़िए. I request you to not get on a moving bus, but wait for the bus to move. You know, I got to know that people are running. वो पकड़ रहे हैं भाग भाग के. अगर कोई गिर गया तो मेजर इंजरी हो जाएगी. तो प्लीज डोंट एक्ट लाइक दिस. यू आर इन द हाउस ऑफ गॉड. हैव पेशेंस. वेट. हम आपसे धीरज रखने की दरख्वास्त करते हैं. अगर आप चलती बस में चढ़ेंगे तो चोट लग सकती है गिरकर. इसलिए आपसे अनुरोध है कि ऐसे ऐसे ना करें, परंतु इंतजार करें कि बस जब चले उससे पहले आप चढ़ जाएं. ऑलराइट, नाउ वी विल स्टार्ट विद द प्रेयर, बट आई वांट यू टू लिसन टू द वॉलंटियर्स. वी हैव टू मेक अ क्यू. विल मेक सम लाइंस एंड देन यू विल बी अलाउड टू कम फॉरवर्ड. इफ समबडी इज क्रिटिकली इल, लाइक यू आर ऑन अ व्हीलचेयर, और मे बी समबडी हैव ब्रॉट who have a cancer, I would request you to come on the left immediately, and then we will start with the prayer. There is a way. Please don't stamp each other. Wait for a while. और मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि आप volunteers की सुने. Apu, bring the volunteers. सर पे हाथ रखकर प्रार्थना. We have queue managers. Akhil, can you please make a queue over here? अगर आपके साथ कोई भी बीमार व्यक्ति है जिसको कैंसर है या बहुत ही भीषण रोग है, उसको बाईं तरफ ले जाएं. उसके अलावा बाकी सब वॉलंटियर्स की सुने. एक पंक्ति में आपको चलना होगा. जिस तरह से वो निर्देश देंगे उस तरह से चलिएगा. या सो इट्स नॉट अ टाइम फॉर काउंसलिंग. आई मस्ट टेल यू, दिस इज नॉट अ काउंसलिंग सेशन. Apostle Ankit and Pastor Monica will just lay hands on you, and I would request you to keep moving forward so that others will be prayed quickly. ये किसी सलाह का या विशेष प्रार्थना का या भविष्यवाणी का समय नहीं है. अपोस्टल अंकित और पास्टर मोनिका सिर्फ आपके ऊपर हाथ रखेंगे. मेरा आपसे अनुरोध है कि आप बस आगे बढ़ते रहें. एंड आई वुड रिक्वेस्ट पेरेंट्स टू गो राइट नाउ एंड टेक योर किड्स फ्रॉम संडे स्कूल एंड देन यू कैन कम एंड स्टैंड हियर. बट पेरेंट्स प्लीज कलेक्ट योर किड्स फ्रॉम द संडे स्कूल राइट नाउ. द संडे स्कूल इज ओवर. Teachers are waiting there for you, so please move and you know collect your son. और जो कोई parents हैं जिनके बच्चे Sunday school में हैं, मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि अपने बच्चों को Sunday school से ले आएं, फिर line में खड़े हो जाएं प्रार्थना के लिए. Come on, volunteers, can you move some chairs from those right and left wing? Can you move some chairs so that we can have more space? And if you want to get prayed, we'll just keep on worshiping the Lord, and then we'll start with the laying hands. और हम जैसे इंतजार करते हैं, हम क्यों ना प्रभु की आराधना करते रहें इससे पहले कि हम पर हाथ रखकर प्रार्थना हो. And our school is operational, so international. You can put it's an open visit for parents to come. You know, if you want to visit the school, you can come and visit it.
और जोई इंटरनेशनल स्कूल की तरफ से न्योता है कि माता पिता आए 9 अप्रैल को 9 से लेकर 3 बजे तक ओपन स्कूल विजिट है, आप आकर बस स्कूल का विजिट कर सकते हैं। कोई बीमारी अब ना छू सके, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है। मुश्किलों दर्द में यीशु ना पुकारे, सारा डर निकल जाए जब तुझको निहारूं, तेरे वायदों पे मैं अटल दृढ़ बना रहूं, हालात हर वचन से बदलूं, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है। मुश्किलों और दर्द में यीशु नाम पुकारूं, सारा डर निकल जाए जब तुझे को निहारूं, तेरे वायदों पे मैं अटल दृढ़ बना रहूं, ढाला घर वचन से बदलूं, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है। प्लीज़ मेरी एक रिक्वेस्ट है आपसे, क्योंकि इतने लोगों के लिए प्रार्थना करनी है, वी जस्ट हैव टू ले हैंड, सो यू डोंट हैव टू टेल अस कि आपकी क्या प्रॉब्लम है, गॉड नोज इट, यू जस्ट बिलीव कि जब आपके ऊपर हाथ रखा जाएगा यू गोना रिसीव द अनॉइंटिंग एंड दैट विल हील यू, दैट इज इनफ, ठीक है, आमेन। सो प्लीज़ अगर एक व्यक्ति भी अगर अपनी कहानी बताने लग जाएगा तो हम आज नहीं कर पाएंगे सबके लिए, सो जस्ट कम विल ले हैंड एंड ऐसे करके हम सबके लिए कर पाएंगे। से तेरी चंगाई, स्वर्ग से धरती।
चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तेरे कोड़े खाने से मेरी चंगाई, खून के वसीले से पाऊं शिफा, सूली पे हर घाव ने बख्शी मेरी जिंदगी, कोई बीमारी अब ना छू सके, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है, तू चंगा करता है, तू चंगा करता है यीशु, तू चंगा करता है, तू जीवन देता है, तू जीवन देता है यीशु, तू जीवन देता है। सर झुका मुझ पर तेरा बस ना चल सका, ऐसा कोई शस्त्र ना बना जो कर सकेगा मेरा सामना, बीमारी दे तेरा सर झुका मुझ पर तेरा बस ना चल सका, ऐसा कोई शस्त्र ना बना जो कर सकेगा मेरा सामना, बीमारी दे तेरा सर झुका मुझ पर तेरा बस ना चल सका, ऐसा कोई शस्त्र ना बना जो फिर सकेगा मेरा सामना, उठते हुए चट्टान
शान उठते हुए उफानों में तू ही मेरी चट्टान बढ़ती हुई लहरों में उठते हुए उफारों में तू ही मेरी चट्टान बढ़ती हुई लहरों पे तेरे कदमों के निशान तू कहता है उठ जा यहोवा राफा तू ही मेरे शिफा बीमारियों में तू कहता है उठ जा यहोवा राफा तू ही मेरी शिफा बीते कल में तू साथ मेरे था आज भी मेरे साथ है तड़ा आने वाले कल में भी होगा उठते हुए उफारों में तू ही मेरी चट्टान बढ़ती हुई बढ़ती हुई लहरों पे तेरे कदमों के निशान बीमारी देख तेरा सर झुका मुझ पर तेरा बस न चल सका शस्त्र बना जो कर सकेगा मेरा सामना बीमारी देख तेरा सर झुका मुझ पर तेरा बस न चल सका ऐसा कोई शस्त्र जो कर सकेगा मेरा सामना बीमारी देख तेरा सर झुका मुझ पर तेरा बस ना चल सका ऐसा कोई शस्त्र ना जो कर सकेगा मेरा सामना उठते हुए उफानों में तू ही मेरी चट्टान
पीछे नहीं मुड़ूंगा, हारे नहीं मारूंगा, बढ़ता रहूंगा संग तेरे, पीछे नहीं मुड़ूंगा, हारे नहीं मारूंगा, बढ़ता रहूंगा संग तेरे, पीछे नहीं मुड़ूंगा, हारे नहीं मानूंगा, बढ़ता रहूंगा संग तेरे, पीछे नहीं मुड़ूंगा, हारे नहीं मानूंगा, बढ़ता रहूंगा संग तेरे। शैतान को हरा दिया।
कभी हाथ ना छोड़ेगा। डर हटा कर बदिया जीत तूने मुझे दिया। मेरी ओर से लड़ेगा कभी हाथ ना छोड़ेगा। डर हटा कर बदिया जीत तूने मुझे दिया। शैतान को हरा दिया पापों को जड़ से उखाड़ दिया। मुझे घेर लिया नए गीत से अब मैं जी उठा नई शक्ति से। पीछे नहीं मुड़ूंगा हार नहीं मानूंगा बढ़ता रहूंगा संग तेरे। पीछे नहीं मुड़ूंगा हार नहीं मानूंगा बढ़ता रहूंगा संग तेरे। This is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how, this is how, this is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how. This is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. By you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. This is how I win my battle. Cause this is how I win my battle. This is how I win my battle. This is how I fight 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 my battles. This is how. This is how. This is how I fight my battles.
is how I fight my battles. This is how. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. Oh, it may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. It may look like I'm surrounded, but I'm surrounded by you. प्रभु मैं मांगते
तुझे आभारी हूँ प्रभु मैं धन्यवाद के साथ गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे है बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद तू है सच्चा जिंदा खुदा तुझे पर ही भरोसा मेरा तू है सच्चा जिंदा खुदा भरोसा मेरा सेवा पूरी कर के पाऊं सब वैसा दो वरदान सेवा पूरी कर के पाऊं प्रभु ऐसा दो वरदान धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद वो धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद देखूं तेरे चेहरे की ओर नजर अपनी मैं तुझ पे रखूं देखूं तेरे चेहरे की ओर नजर अपनी मैं तुझ पे रखूं एक तू ही सहारा मेरा प्रभु एक तू ही सहारा मेरा प्रभु छोड़ तुझे को मैं जाऊंगा धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद धन्यवाद के साथ स्तुति गाऊंगा हे यीशु मेरे खुदा उपकार तेरे बेशुमार कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद स्तुति धन्यवाद कोटि कोटि स्तुति धन्यवाद आत्मा रे पवित्र आत्मा रे यीशु की शक्ति को ला
तुम्हारे पवे हाथ मारे त्रिएको उपस्थित आत्मारे पवे आत्मारे यीशु की शक्ति बोला आत्मारे पवे आत्मारे त्रिएको उपस्थित जहाँ दो या तीन इकट्ठे हुए यीशु ने वादा किया बोले तू आएगा सामर्थ्य शक्ति में दर्शन आएगा ने वारा किया बोले तू आएगा सामर्थ्य शक्ति में दर्शन लाएगा आत्मारे पवित्र आत्मारे यीशु की शक्ति कोला आत्मारे पवित्र आत्मारे त्रिएको उपस्थितिला आत्मारे पवित्र आत्मारे यीशु की शक्ति को आत्मारे पवित्र आत्मारे त्रिएको उपस्थितिला शक्ति नहीं कोई सब तूने है रचा सब आत्माएं यीशु से हासन माथा टेक दे जा तेरी जैसी शक्ति सब तूने रचा सब आत्माएं यीशु सिंहासन माथा टेक दे जा आत्मारे पवित्र आत्मारे यीशु की शक्ति कोला आत्मारे पवित्र आत्मारे त्रिएको उपस्थितिला मेल कर पुकारे देखे तेरा जला सब जाए जंजीरे सारी बरसा दे वो मेरे कर हम एक मन से पुकार देखे तेरा जरा
हिस्सा दे वो is our God.
साथ कितना भला है, ओ मेरे प्यारे यीशु कितना भला है, ओ मेरे प्यारे यीशु कितना भला है। तू मेरा है, तू कभी ना छोड़ेगा, तू कभी ना टुकराएगा, तू मेरा है, तू मेरा है। अब्राहम का प्रभु, इसहाक का प्रभु, याकूब का प्रभु, तू मेरा है। अब्राहम का प्रभु, इसहाक का प्रभु, याकूब का प्रभु, तू मेरा है। तू कभी ना छोड़ेगा, तू कभी ना टुकराएगा, तू मेरा है, तू मेरा है, तू कभी ना छोड़ेगा, तू कभी ना टुकराएगा, तू मेरा है, तू मेरा है। अब्राहम का प्रभु, इसहाक का प्रभु, याकूब का प्रभु, तू मेरा है। प्रभु इसहाक का प्रभु, याकूब का प्रभु, तू मेरा है। दोस्त है तू मेरा, दोस्त है तू मेरा, दोस्त है तू मेरा यीशु, प्यार है तू मेरा, प्यार है तू मेरा, प्यार है तू मेरा यीशु, दोस्त है तू मेरा, दोस्त है तू मेरा, दोस्त है तू मेरा यीशु, प्यार है तू मेरा, प्यार है तू मेरा, प्यार है तू मेरा यीशु, तेरी प्यारी बाहों में पिता मैं खोया रहूंगा, तू भला है जान कर पिता, गहरी सांस मैं लूंगा, तेरी प्यारी बाहों में पिता मैं खोया रहूंगा, तू भला है जान कर पिता, गहरी सांस मैं लूंगा, जाना मैंने तेरे प्रेम से बढ़,
कर ना कोई उत्तर मेरे सवालों का, हर सांस में तेरी भलाई तेरी दया का गवाह रहूंगा। जाना मैंने सांस में तेरी भलाई तेरी दया का गवाह रहूंगा। जाना मैंने तेरे प्रेम से बढ़कर ना कोई उत्तर मेरे सवालों का, हर सांस में कर पिता गहरी सांस में रोगा। तेरी प्यारी बाहों में पिता मैं खोया रहूंगा। तू भला है जाने कर पिता गहरी सांस में रोगा। प्यारी बाहों में पिता मैं खोया रहूंगा। तू भला है जाने कर पिता गहरी सांस में लूंगा। जाना मैंने तेरे प्रेम से बढ़कर ना कोई उत्तर मेरे सवालों का, हर सांस हो जाना मैंने तेरे प्रेम से बढ़कर ना कोई उत्तर मेरे सवालों का, हर सांस में तेरी भलाई
ऐसी डोर हमेशा मेरे संग तू बना रहे। तू छोड़े ना कभी मेरे जीवन की डोर हमेशा मेरे संग तू बना रहे। तू बना रहे। तेरी प्यारी बाहों में पिता मैं खोया रहूंगा। तू भला है जान कर पिता गहरी सांसें मैं लूंगा। तू प्यारी बाहों में पिता मैं खोया रहूंगा। तू भला जान कर पिता सांसे मैं लूंगा। यीशु यीशु you.